نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسیر سورہ یاسین مکی سورت پانچ رکوعات 83 آیات ترتیب کے اعتبار سے 36 نمبر پر اور نام ابتدائی حروف مقطعات کی وجہ سے زمانہ نزول دیکھا جائے تو مکہ کا متوسط دور ہے اور یہ وہ دور ہے جب مشرکین مکہ ابھی عقیدہ آخرت اور توحید کو مان نہیں رہے تھے تو یہ دو بنیادی عقائد تین بنیادی عقائد عقیدہ توحید عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت پر ایک بالکل فرق انداز میں اس مکی سورت نے عقیدہ توحید عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت پر ایک بالکل فرق انداز میں بات جو ہے وہ اس سورت میں کی گئی ہے اور مشرکین مکہ کو قائل کرنے کا طریقہ اختیار کیا گیا ہے۔ اس سورت کی فضیلت اگر دیکھی جائے تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے صحیح حدیث کے الفاظ ہیں، سورہ یاسین قلب القرآن۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہر چیز کا ایک قلب ایک دل ہوتا ہے اور قرآن کا دھڑکتا ہوا دل سورہ یاسین ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ جو تین بنیادی مضامین عقیدہ توحید رسالت اور آخرت پر بات کی گئی ہے، اصل میں یہ دین اسلام اور ایمان کی روح رواں اور دھڑکتا ہوا دل ہے یہ اسلام کا۔ جس شخص کے دل میں یہ تین عقائد درست ہو جائیں اس کا ایمان زندہ اور تازہ ہو جاتا ہے اور اس کے کفر اور اس کی نافرمانی کا جمود ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ متحرک تین ٹریگرنگ فیکٹرز ہیں ایمان کے جو سورہ یاسین میں بتائے گئے ہیں، جس کی وجہ سے اس کو قلب القرآن کہہ کر پکارا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی فضیلت میں حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ جو شخص سورہ یاسین کو ایک دفعہ پڑھے گا اس کو 10 قرآن کے پڑھنے کا اجر دیا جائے گا، اور ایک اور ملتی جلتی حدیث کہ جو شخص سورہ یاسین کو اللہ کی رضا مندی کے لیے پڑھے گا اس کے سابقہ گناہ بخش دیے جائیں گے۔ ایک اور حدیث جس کو ضعیف سمجھا گیا ہے، حضرت موقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث، اقرأوا سورۃ یاسین علی موتاکم، تحقیق ثابت کرتی ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے کہ سورہ یاسین کو اپنے فوت ہونے والوں پر پڑھا کرو۔ بہرکیف یہ تین عقائد جو سورہ یاسین بتاتی ہے یہ ایک پڑھنے والے کو فکر آخرت ایک بہت بہترین انداز میں فکر آخرت کی طرف مائل کرتی ہے اس کے مضامین، اور ساتھ ہی سفر عدم موت کے بعد وہ جو طویل ابدی سفر کا سلسلہ شروع ہونا ہے اس سفر کی تیاری اور اس سفر کو کامیاب بنانے اور اس کو نقصان سے بچانے کا پیغام دیتی ہے سورہ یاسین، اور موت کے بعد کے سوالات کی تیاری کرواتی ہے۔ یہ بالکل اگر آپ دیکھیں تو جیسے بہت دفعہ آپ نے دیکھا کہ ہمارا کوئی عزیز ہمارا کوئی پیارا کسی ایک ایسے ان نون سفر پر جا رہا ہے جو پہلے وہ کبھی نہیں گیا لیکن ہم پہلے جا چکے ہیں، تو ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ ہمارا بیٹا پہلے امریکہ یا ہماری بہن پہلے امریکہ نہیں گئی ہے تو ہم کیا کہہ رہے ہوتے ہیں اس کو؟ لاسٹ منٹ انسٹرکشن، پاسپورٹ رکھ لیا ہے نا، ویزا رکھ لیا ہے نا، کرنسی ہے نا، ڈالرز ہیں نا، اور پورٹ آف انٹری پہ سوال ہوں گے تو کیا کرنا؟ تو یہ وہ سورہ یاسین کا پڑھنا پڑھانا سمجھنا جانا ہے جو ہمیں ہمارے اگلے انجان سفر انون سفر اور اس کی پہلی پورٹ آف انٹری قبر کے سوال و جواب کی تیاری میں ہمیں رہنمائی بھی کرتی ہے اور ہماری مدد بھی کرتی ہے۔ یہ بہت اہم ہے اس حوالے سے، اور میں جب بھی سورہ یاسین کی بات کرتی ہوں تو مجھے اپنے وہ کالج کا زمانہ جو آپ نے بھی ضرور ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ آپ دیکھیں کہ جو امتحان کی آخری رات ہے اس میں کیا پڑھتے ہیں، وہ ایک گیس آیا کرتا تھا، یا وہ گیس پڑھتے تھے لوگ، اور یا پھر جو پچھلے سوالوں کے پچھلے سالوں کے کمپلسری سوال جو ہیں وہ پڑھے جاتے ہیں، اور پھر امتحان گاہ کے باہر ایگزامینیشن ہال کے بالکل باہر کھڑے ہو کر لوگ
सब स्टूडेंट्स क्या पढ़ रही होती थी, वो फाइनल क्वेश्चंस जो कंपलसरी क्वेश्चंस या गेस्ट क्वेश्चंस हैं उनको ब्रश अप किया जाता है ताकि कहीं अगर वो आ जाए तो मिस ना हो जाए। तो ये बिल्कुल सूरा यासीन जो है हमें कब्र के जो सवाल हैं वो याद करवाती है, कब्र के सवाल के जवाब देने का अंदाज और नकायद से सिखाती है ताकि हमारे वो मरहला आसान हो जाए। और कब्र के सवाल क्या हैं और मौत के बाद की वो रुदात क्या है जिसके लिए अल्लाह ने फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइकतुल मौत, कि हर मौत को, हर जात को, हर शख्स को, ज़ीरू शीज़ को मौत का मज़ा चखना ही चखना है। कब चखना है? इस जात अहद हमुल मौत तवफ्फत रुसुलना वहुम ला युफरितून, जब किसी की मौत का वक्त आ जाएगा तो अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते उसकी जान निकालेंगे और वो कमी नहीं करेंगे। क्या होता है हमें हदीस बताती है, एक तवील हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाजे के लिए, तदफीन के लिए तशरीफ ले गए और अभी अभी कब्र जो है वो नहीं खुदी थी तो आप इंतज़ार करने लगे और आप एक टीले पर तशरीफ़ फरमा हो गए और सहाबा का एक गिरोह आपके साथ वहाँ पर बैठ गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलिकुल मौत के आने से लेकर मुनकर और नकीर के सवालात के जवाब तक की रुदात सुनाई। तवील हदीस है इसलिए मफहूम सुनाऊंगी आपको ताकि हमें अपने सफरे अदम के उस मरहले का एहसास और यकीन भी हो जाए। ये पूरी हदीस ऐसे जैसे आंखों देखी रुदाद सुना देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी नेकोकार की मौत का वक्त आता है, कोई सवाले इबादत गुजार मोमिन की मौत का वक्त आता है तो अल्लाह के हुक्म से आसमान से मलिकुल मौत के साथ, याद रखिएगा मलिकुल मौत कभी भी जानकनी के मरहले पर अकेला नहीं आता, उसके साथ और एक फरिश्तों का गिरोह आता है। तो मोमिन की मौत के वक्त मलिकुल मौत के साथ जो फरिश्ते आते हैं वो इंतहाई खूबसूरत चेहरों वाले, साफ सुथरे, खुशबूदार, उजले लिबास वाले और उनके हाथ में एक रेशमी खुशबूदार रुमाल होता है। मलिकुल मौत आके उस शख्स से मुलाकात करने के बाद रूह को मुखातिब होकर कहता है निकल अपने रब की रजा के लिए। और हदीस में आता है कि मलिकुल मौत के इन अल्फाज के पुकारने के बाद अल्लाहुम्मा रफीकुल आला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज थे मौत के वक्त। मोमिन के लिए तो ज़िंदगी मौत खाना है, दुनिया कैद खाना है, उसके लिए तो रब की मुलाकात जो है वो बहुत ही खैर खुशाइंद बात है। हदीस बताती है कि मलिकुल मौत के ये कहने के साथ ही रूह जिस्म से इतनी आसानी से निकलती है। हदीस में बड़ी प्यारी मिसाल है कि जैसे खुशबू की बोतल का ढक्कन खोला जाए तो खुशबू आहिस्तगी और आराम के साथ निकल के फैल जाती है तो मोमिन की रूह ऐसे निकलती है। अल्लाहुम्मा आइनी अला गमरातिल मौत वसकरातिल मौत, अल्लाह मौत के वक्त तक ईमान अता फरमाना, अल्लाह मौत में इस्तकामत अता फरमाना, अल्लाह कलमा तैयबा पर जिंदगी गुजारने वाला और जबान पर कलमा तैयबा जारी फरमाना। रूह निकल जाती है मलिकुल मौत के हाथ से, फिसल के वो उन फरिश्तों के गिरोह के पास चली जाती है रूह और उसको रेशमी लिबास उसमें रूमाल में लपेट के फरिश्ते आसमान की तरफ जाते हैं। आने जाने वाले फरिश्तों से उसकी अच्छी सिफात का तस्करा करते हैं, मसलन ऐन मुमकिन है कि किसी खातून की रूह के लिए कहें ये बड़ी बाहया बापरदा थी, ये नमाजी थी, उसने अखलाक करने वाली थी, मेहमान नवाज थी, शौहर और शौहर की वालिदा की खिदमत गुजार थी, दीन की दाई और दीन की मुबल्लिगा थी। और बस इसका तारुफ करवाते करवाते आसमान के दरवाजे तक रूह को जब पहुँचाया जाता है तो आसमान के दरवाजे पर दस्तक दी जाती है और ये रूह जिसके आमाल पीर और जुम्मेरात को नेक आमाल सिज्जीन में मौजूद हैं, जो मैंने कल आपको तस्करा किया था, जिसके आमाल की, नेकियों के आमाल की कसरत इल्लीयीन में मौजूद है, वो इल्लीयीन में उसकी रूह के लिए दरवाज़ा खोलकर उस नेक रूह को, उसके नेक आमाल के जो सारे का सारा ढेर है उस नेक आमाल के साथ उस रूह को जन्नत के दफ्तर इल्लीयीन में जमा कर दिया जाता है। और फिर हदीस बताती है कि इसके आयज़ो अकारिब जब इसकी मैयत को दफनाने के लिए लेकर जा रहे होते हैं तो ये रूह चीख चीख के पुकारती है मुझे जल्दी मेरी कयामगाह तक पहुंचा दो। वो इज्जत, वो इकराम देख चुकी है, एक्सपीरियंस कर चुकी है और उसे पता है ना मेरी कब्र जन्नत का बाग बन जाएगी, इसलिए वो कहती है मुझे जल्दी मेरी कयामगाह तक पहुंचा दो। और फिर हदीस में आता है कि अभी इस मैयत को दफना के इसके रिश्तेदार
पलट ही रहे होते हैं, ये उनके कदमों की चाप सुन ही रही होती है कि मुनकिर और नकीर, जिनके हुलिये मैंने कल बताए थे आपको, मुनकिर और नकीर आते हैं और जिनकी आवाज़ वो बिजली की कड़क की तरह की होती है, वो इसको उठा के बिठाते हैं कब्र में और इससे तीन सवाल पूछते हैं। तुम्हारा रब कौन था? तुम्हारा रसूल कौन था? तुम्हारा दीन कौन सा था? याद रखिएगा, इन सवालों के जवाब रटने से नहीं मिलेंगे, इनको रटने से और इनको दोहराने से नहीं। जिसने जिंदगी अल्लाह की अतात में खपा दी होगी, जिसने सुन्नतों का इत्तबा अपना अंदाज बनाया होगा, जिसने दीन इस्लाम को अपने लिए लाजिम करार दिया होगा, उदखिलू फिस्सिल में काफा करने वाले से ये जवाब जो है उसको मौसूल होंगे। तीनों जवाब दुरुस्त देने वाले के लिए एक निदा आएगी, अब इसको जन्नत का लिबास पहना दो, इसको जन्नत का बिछोना दे दो और इसकी कब्र में जन्नत की तरफ खिड़की खोल दो। और फिर फरिश्ते कहेंगे, अब तू सो जा जैसे नई ब्याही हुई दुल्हन सोती है। ये वही कब्र है जिसके लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, कुछ लोगों की कब्रें जन्नत के बागों में से बाग बन जाएंगी। अल्लाह हमारी, हमारे अगलों पिछलों की कब्रों को रौज़तुल जन्नत बना देना। और फिर गुनहगार की मौत का वक्त बिल्कुल इससे ऑपोजिट और बिल्कुल इससे मुतजाद आसमान से इंतहाई कबी और डरौनी शक्लों वाले लंबे लंबे केनाइंस और कुचलियों वाले नोकीले दांतों वाले वो फरिश्ते आसमान से उतरेंगे और इनके हाथ में गंदा सा बदबूदार टाट होगा। और वो जब मलिकुल मौत इसे कहेगा निकल, तो वो रूह जिस्म से चिपक जाएगी। याद रखिएगा, रूह तो वैसे ही जिस्म के एक एक खुलिए, एक एक सेल में रूह और स्पिरिट मौजूद है। सारे बॉडी के सेल्स लिविंग हैं, एक एक खुलिया जो है उसके अंदर जिंदगी के असरात मौजूद हैं। रूह तो एक एक जिस्म के सेल के अंदर ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है। अब जब वो मजीद चिपक जाएगी तो निकालना, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वातूबु इलैह, ये चिपक जाएगी। और आपने यहाँ पर तशबीह दी कि वो फरिश्ते डूब के ऐसे निकालेंगे जैसे गीली रुई को या गीली ऊन को खारदार झाड़ियाँ, थॉर्नी कांटों वाली झाड़ियों में से रुई और ऊन को खींच के निकाला जाता। और फिर ये वो जो फरिश्ते हैं उसको इस गंदे बदबू टाट टाट में लपेटेंगे और उसकी गंदी बुरी सिफात का तस्करा, ये बेनमाजी, ये फहश खातून, ये जो है ये चुगलियां करने वाली, गीबतें करने वाली, घर में फितने फसाद करने वाली, सिला रेमी जो है उसको छोड़ के रिश्तों को काटने वाली, मेहमान नवाजी में कमी कोताही करने वाली, दिल की तंग, मुतकब्बिर, पता नहीं कौन कौन सी गुनाहों के साथ उसका तारुफ करवा के आसमान का दरवाजा जब खटखटाया जाएगा। इसके अमाल तो इल्ली जीन में है ही नहीं, हर पीर और जुमेरात को इसके आमाल का गुनाह जो है वो पटक के सिजीन में कैद किया जाता था। अब इसके लिए आसमान के दरवाजे रूह के लिए नहीं खुलेंगे, गुनाहगार की रूह के लिए, और इसकी रूह को भी पटक के जमीन में, दफ्तर में, सिजीन में उसके गंदे गुनाहों के बोझ की गठड़ी के साथ इसकी गंदी रूह को भी कैद कर दिया जाएगा। और जब इसकी मैयत उठा के ले जाई जा रही होगी तो हदीस में आता है, चिरिंद, परिंद, हैवानात, नबातात सब, सिर्फ जिन और इंस नहीं सुनते, वे रूह चीख चीख कर कहेगी, खुदाया मुझे मेरी कयामगाह तक, मेरी कब्र तक ना पहुंचाना। अब इसे पता है कि इसके साथ कमर तोड़ बर्ताव होने वाला है। और जब इससे मुनकिर और नकीर सवाल करेंगे तो ये क्या सवालों के जवाब देगी? इसकी तो जिंदगी ही अतीउल्लाह व अतीउर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैमाने पे गुजरी नहीं थी। इस्लाम के अंतर वो डामा डोल या मुतरद्दिद या इससे मुनकिर थी, इसने क्या जवाब देने है? फिर आसमान से आवाज आएगी, इसको जहन्नुम का लिबास पहना दो, इसको जहन्नुम का बिछोना देकर इसकी कब्र में जहन्नुम की खिड़की खोल दो। और फिर अजाब के फरिश्ते, फिर अजाब के फरिश्ते, ना रोकने के लिए नमाज है, ना मस्जिद है, ना जक़ात है, ना सदका है, ना ताल्लुक बिल कुरान है। ये वो कब्र है जिसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, कुछ लोगों की कब्रें जहन्नुम के गढ़ों में से गढ़ा बन जाएंगी। अल्लाह हमें इस आफत से बचा ले। अल्लाहुम्मा आनिस वहशति कब्री, अल्लाहुम्मा आनिस वहशति कब्री। मेरी बहनों, मौत के बाद का सफ़र बहुत लंबा है, बहुत तवील है, बहुत
तनखा है, बहुत मुश्किल है। हर बाद वाली मंजिल पहली वाली मंजिल से ज्यादा मुश्किल है। मौत से मुश्किल कब्र, कब्र से मुश्किल हशर, हशर से मुश्किल हिसाब, हिसाब से मुश्किल पुल सिरात, और सबसे मुश्किल जहन्नुम। सबसे सहल आसान अल्लाह फिक्र आखरत अता फरमा दे। सूरह यासीन पढ़िए, अगले पूरे सफर की रुदाद आंखों के सामने आती जाएगी, अगले मराहिल के जवाब और तैयारी आसान हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم। यासीन, कसम है कुरान हकीम की कि तुम यकीनन रसूलों में से हो, सीधे रास्ते पर हो, और ये कुरान गालिब और रहीम हस्ती का नाजिल करता है। क्यों आया है? ताकि तुम खबरदार करो एक ऐसी कौम को जिसके बाप दादा खबरदार नहीं किए गए थे और इस वजह से वो गफलत में पड़े। बिल्कुल इब्तदाई 5-6 आयात में अल्लाह सुबहाना ताला ने एक समरी में, नेटशेल में, अकीदा तौहीद अपना और अपनी सिफात का तारुफ, अकीदा आखरत आखरत का तसव्वुर पूरा, और फिर अकीदा रसालत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तसव्वुर और उन पर ईमान लाना और उनके भेजे जाने का मकसद। गोया तीनों सवालों का जवाब तो पहली 6 आयात ही में तैयार करवा दिया गया। इनमें से अक्सर लोग फैसला अजाब के मुस्तहिक हो चुके हैं इसलिए कि वो ईमान नहीं लाते। अब ईमान ना लाने की वजूहात अगली आयात में बताई जा रही हैं। ईमान ना लाने की जो बुनियादी वजूहात हैं वो क्या हैं? लाइल्मी या जहालत के पता ही नहीं। दूसरा, जिद, डिटाई, ऑब्स्टिनेसी एंड स्टबननेस। फिर उसके बाद तकब्बुर, कि अपने रवैये को, अपने अंदाज को, अपने आमाल को, नाउज़ुबिल्ला सुम्मा नाउज़ुबिल्ला मिनज़ालिक, कुरान और हदीस के मामलात से बेहतर समझना और इस पर अमल से इनकार करना। तकब्बुर के बाद अगली वजह ईगोइज्म, अनानियत, अना का मामला बना लेना कि सारी जिंदगी मैं एक रवैया अपना के जिंदगी गुजारती रही, अब इसके बरखिलाफ करूँ, ये अना का मामला है। मैंने कभी सर नहीं ढांपा था, मैंने कभी पर्दा नहीं किया था, अब मैं पर्दा कर लूं लोग क्या कहेंगे, ये अना का मामला है। और फिर अगली वजह हुब्बे दुनिया, दुनिया की मोहब्बत, यहाँ का माल, यहाँ की हकूमत, यहाँ का ओहदा, यहाँ का इक्तदार, और फिर सारी की सारी बात अगर आप देखें तो यहाँ की तरक्की और यहाँ की नामवरी और शोहरत की फिक्र, कि कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह की अताअत की तरफ लग गई तो फिर ये मामला जो है ख़राब हो जाएगा। दुनिया के बर्बाद हो जाने और दुनिया में नामबरी और शोहरत के खराब हो जाने का इम्कान। यहां पर अल्लाह इनकार हक और ईमान की कमी की वजूहात बता रहे हैं। हमने उनके गर्दनों में तौक डाल दी है। किसके तौक हैं? ये ख्वाहिशात नफ्स के तौक हैं, ये जिद और ढिटाई के तौक हैं, ये तकब्बुर और अनानियत के तौक हैं, जिनमें वो ठोड़ियों तक जकड़े हुए हैं, इसलिए वो सर उठाए खड़े हैं। हमने एक दीवार उनके आगे खड़ी कर दी है। ये किसकी दीवार है? ये जिद और ढिटाई और तकब्बुर की दीवार है। एक दीवार उनके पीछे है जो पिछली जिंदगी के लिए अनानियत की दीवार है, और ऊपर से हमने उसको ढांक दिया किसके साथ? ये हुब्बे दुनिया का ढक्कन है जो दिलों पर कुफल बन के लग जाता है। हुब्बे दुनिया का ढक्कन है, इन्नहु लहुब्बिल खैरी लशदीद का ये कवर है। ऐसे लगता है कि जैसे ये ईमान लाने वाला एक कैप्सूल के अंदर है, एनकैप्सुलेटेड है, खुद गर्ज और खुद गर्जाना और सेल्फिश जिंदगी में जी रहा है। वो जो कहते हैं ना, हम दो हमारे दो, ये हर तरफ से जकड़ा, हर तरफ से इंट्रैप्ड, हर तरफ से कवर्ड है, इसको दुनिया नजर नहीं आ रही। मुझे तो बिल्कुल ऐसे लगता है कि जैसे वो एक लिफ्ट में एक शख्स होता है ना, वो हर तरफ से बंद होता है, बाहर से उसको ना किसी की आवाज़ जाती है, ना किसी की हालत नजर आती है, तो ये खुद गर्जाना जिंदगी में गुजारने वाला जिद, डिटाई, तकब्बुर और नीयत का शिकार ये ईमान नहीं लाता, उनके लिए अक्सा है ऐसे शख्स के लिए कि तुम उन्हें खबरदार करो, ये नहीं मानेंगे। तुम तो उसी शख्स को खबरदार कर सकते हो जो नसीहत की पैरवी करे और बे देखे रहमान से डरे, उसे मगफरत और अजरे करीम की खुशखबरी दे दो। हम यकीनन एक रोज़ मुर्दों को ज़िंदा करेंगे। यहाँ पर ईमान ना लाने के फैक्टर्स बताने के बाद अल्लाह बता रहे हैं ईमान इसलिए लाकर अपनी इस्लाह कर लो, अंडरलाइंग फैक्टर्स को आइडेंटिफाई और डायग्नोस करके, क्योंकि ये ज़िंदगी सिर्फ यहाँ की नहीं है, इसके बाद भी ज़िंदगी चलेगी। और बाद की ज़िंदगी में क्या होगा? जो अफ़आल उन्होंने किए थे वो सब लिखते जा रहे हैं। नहनु नक्त
कुतुबुमा कद्दमू, जो कुछ वो कर रहे हैं वो लिखा जा रहा है। कौन लिख रहा है? अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के अताद गुजार किरामन कातिबीन, वो जो रिकॉर्डिंग एजेंट्स हैं, दाएं बाएं नेकियां और गुनाह लिखने वाले फरिश्ते, जिनको अल्लाह सुबहाना ताला ने लिखने का अंदाज बता दिया ना। क्या अंदाज था? दोहरा लीजिए, कल मैंने बात की थी, नेकी करेगा, नेकी का इरादा करेगा तो एक नेकी लिख लेना, नेकी कर देगा तो कम अज कम 10 नेकियां लिखना, अगर गुनाह का इरादा करेगा तो कुछ ना लिखना, गुनाह कर देगा तो एक गुना लिखना, और वो भी जरा ताखीर से लिखना, कहीं इस्तग़फ़ार और तौबा करके पलट ना आए। हाँ, और गुनाह करके अगर ना करे, इरादा करने के बाद गुनाह से बाज रहे, तो भी एक नेकी लिख देना। ये बात याद रखिएगा, हम सुबह जब उठते हैं तो अपने सुबह उठने से लेके रात के सोने तक हमारा एक एक अमल, एक एक एक्टिविटी, जेस्चर, हमारे अंदाज, हमारे जुमले, हमारे लबो लहजे, हमारे खड़े होने, चलने, देखने के अंदाज, कारोबार, हमारे लिबास, हमारा सब कुछ एक कॉन्टिन्यूस डिक्टेशन है किरामन कातिबीन को। एवरीथिंग इज बीन नोटेड, एवरीथिंग इज बीन पुट डाउन। हम एक कॉन्टिन्यूस डिक्टेशन सारा दिन दे रहे होते हैं और वो लिखते हैं, लिखते हैं, लिखते जाते हैं। ये वही है जो कयामत के दिन लोग उस किताब को जब देखा जाएगा और कहा जाएगा, पढ़, आज तू अपना हिसाब लेने के लिए खुद ही काफ़ी है, तो वो कहेंगे, इलाही ये कैसी किताब है, इसने तो हमारा छोटा बड़ा कोई छोड़ा ही नहीं। सो जस्ट रियलाइज, सुबह से शाम तक हम उनको कॉन्टिन्यूस डिक्टेशन दे रहे हैं और रात तक वो लिखते हैं, और फिर आज के दिन का सफ़ा उलट दिया जाता है। इसीलिए मैं बहुत दफ़ा अपने लेक्चर्स में बात करती हूँ और दौरे कुरान में भी करती रहूँगी कि रोज़ अपनी ज़िंदगी के आज के दिन का सफ़ा उलटने से पहले, सोने से पहले, आज के दिनों का मुहासबा, आज के दिन के गुनाहों का मुहासबा, बेलाग कड़ा मुहासबा करके, इस्तग़फ़ार करके, आज के गुनाहों को बख्शवा के सोया करें। और फिर सफ़ों पे सफ़े उलटते चले जाते हैं, जब तक मलिकुल मौत आता है, फिर फरिश्तों की ड्यूटी चेंज हो जाएगी, अब करामन कातिबीन किताब बंद कर देंगे, उनका काम ख़त्म, मलिकुल मौत का काम शुरू, अब ये किताब बंद रहेगी, कब खुलेगी? अल्लाह के हजूर हाजरी के दिन। पढ़, आज तू अपना हिसाब लेने के लिए खुद ही काफ़ी है, हिसाब लिया करें इससे पहले के हिसाब लिया जाए। अल्लाह सुबहान तआला फरमा रहे कि सब कुछ स्टेटिस्टिकली लिखाया जा रहा है, और सिर्फ लिखा नहीं जा रहा, वह आसारहुम, और वो जो असरात तुम मुरतब करते हो वो भी स्टेटिस्टिकली रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। असरात जो इंसान मुरतब करता है ना, वो दो किस्म के होते हैं, एक तो वो जो लोगों की शख्सियतों और पर्सनालिटीज़ के ऊपर हमारे अखलाक और मामलात के होते हैं। मसलन आप देखें कि एक बाप जो है वो झूठ बोलता है, बाप जो है वो स्मोक और सिगरेट पीता है और ड्रिंक करता है, बाप रिश्वत खाता है, बाप जो है वो हराम खाता है, और बाप फिल्में, टीवी ड्रामे, नाच गाने देखता है, बेटा बाप को देखकर वो सारा कुछ उस बच्चे के ऊपर असरात मुरतब हो रहे हैं। माँ चीखती है, चिंगाड़ती है, बदअखलाकी, बदजबानी करती है, शौहर के साथ बदकलामी करती है, सास के साथ जो है वो बदअखलाकी से पेश आती है, मेहमान नवाजी में कमी करती है, या माँ जो है वो दिल की तंग है, सुस्त है, काहिल है, नमाज की कोताही करती है, ये सारे असरात बेटे मुरतब हो रहे हैं। माँ रुखसत हो जाएगी, ये बेटा ये बेटी अपने माँ बाप के लिए सदकाए जारिया नहीं, गुनाहे जारिया बन जाएंगे, वो पर्सनालिटी के सारे असरात रिकॉर्ड कर लिए गए। लेकिन इसके बरक्स माँ बड़ी हुस्ने सलूक वाली है, माँ बड़ी मेहमान नवाज मिलनसार है, माँ शोहर की, सास की खिदमत गुजार है, माँ हाथ से काम करने वाली, नमाजी, परहेजगार है, बेटी ये रवैये अपनाती है, बाप हलाल कमाता है, बाप सूद से बचता है, बाप मस्जिद का नमाजी है, बाप तहज्जुद गुजार है, सारी एक्टिविटीज़ बच्चों ने रिफ्लेक्ट की, गेन की, बच्चे सदकाए जारिया बन गए, ये आसार रहम है। और फिर हमारे जिस्मानी असरात, हमारे फिज़िकल असरात जो हैं वो बॉडीली इम्प्रिंट्स और इम्प्रेशंस जो हैं वो रिकॉर्ड होते हैं। मसलन उंगलियों के असरात, हमारे फिंगरप्रिंट्स, क्या ख्याल है आज हमारी पुलिस, हमारे ये सब इन्वेस्टिगेशंस वो फिंगरप्रिंट्स को डिटेक्ट करके वो चोरों, डाकुओं, कातिलों सबका पता लगवा लेते हैं ना, तो जो वो फिंगरप्रिंट्स हैं वो अल्लाह की भी आसार की शक्ल में रिकॉर्ड कर लिए जाएंगे। जिसने वो एक सूद की कताबत करने के लिए कलम को थामा होगा, उस कलम के ऊपर उसके असरात होंगे,
होंगे, किसी ने शराब के प्याले को थामा होगा, किसी ने कत्ल के एक आले को थामा होगा, और उसके बरक्स किसी ने कुरान को थामा होगा, किसी ने कुरान की आयात के वर्के उल्टाए होंगे, किसी ने किसी यतीम के सर पर शफकत से हाथ फेरा होगा, किसी ने अपने हाथ से किसी के दुखते हुए जिस्म को दबाया होगा या बहते हुए आंसुओं को पूछा होगा, ये हाथों के इम्प्रिंट्स रिकॉर्ड कर लिए जाएंगे अजर के लिए, गुनाह के लिए या नेकी या गुनाह के सवाब के लिए। फिर फुटप्रिंट्स, कदमों के खोज, कदमों के प्रिंट्स तो खोजी लगा लेते हैं, चोरों को ढूंढ लेते हैं। मुश्किन मक्का जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे पा को ढूंढ के गारे सौर तक पहुंच गए थे। ये नक्शे पा कोई चोरी के लिए, जिना के लिए, बदकारी के लिए, जुल्म के लिए चल के गया था, कोई कॉन्सर्ट में नाचा था, कोई किसी डिजाइनर की जो फैशन शो है उसमें उसने कैटवॉक की थी, कदमों के निशानों को रिकॉर्ड कर लिया जाएगा। वो कदमों के निशान जो मस्जिद की तरफ चल के गए, जो माँ बाप की मुलाकात के लिए चल के गए, जो किसी की आयादत के लिए चल के गए, जो किसी फकीर मस्कीन की मुआवनत के लिए चल के गए, वो निशान भी रिकॉर्ड कर दिए जाएंगे, गुनाहों की बख्शिश और दर्जात की बुलंदी का जरिया बन जाएंगे। प्रिंट्स रिकॉर्ड होते हैं, हमारी आवाज़ें जो हवा में मुअल्लक होती हैं, ये सब असरात हैं। आज हमारा मोबाइल रिकॉर्ड करते हैं, आज बेहतरीन रिकॉर्डिंग डिवाइसेस मौजूद हैं, ह्यूमन मेड रिकॉर्डिंग डिवाइसेस हैं। अल्लाह के रिकॉर्डिंग डिवाइसेस बहुत बेहतरीन है, जो हम बोलते हैं, जो हम कहते हैं, कुरान की तलावत करेंगे हम, बैठ के कुरान को सही तरीके से पढ़ने की कोशिश करेंगे, कुरान सुने और सुनाएंगे, किसी को अच्छा मशवरा देंगे, किसी को बुराई से रोकेंगे, किसी को ढारस देंगे, किसी के लिए किसी मदद की सिफारिश करेंगे, सब रिकॉर्ड होगा। तन्हाई में अपने कमरे की खामोशी की तन्हाई में अपनी बेटी के साथ बैठ के किसी चुगली और गीबत करेंगे, ये सब रिकॉर्ड होगा। क़यामत के दिन पूछा जाएगा, नहीं करती थी, प्लेबैक कर दो इसका सब कुछ दुनिया के सामने, ये है आसाराहम। हमारे विजुअल इम्प्रिंट्स, जहां पे हम होते हैं हमारे विजुअल इम्प्रिंट्स इन दरो दीवार पे होते हैं। आज हमारा मोबाइल रिकॉर्ड करता है, हमारे कैमरे रिकॉर्ड करते हैं, उसको फेसबुक पे डालते हैं, सारी दुनिया जहान को दिखाते हैं, सेल्फियां खींच खींच के बनाते हैं। इंसान रिकॉर्डिंग करता है अल्लाह की रिकॉर्डिंग, वो जो कहते हैं ना, होशियार रहो, कैमरे की आंख तुम्हें देख रही है, यही तकवा है। अल्लाह सुभाना ताला की रिकॉर्डिंग डिवाइसेस हमें सुपरवाइज करती। कोई एक कॉन्सर्ट की महफिल में नाच रहा था, रिकॉर्डिंग डिवाइसेस ने रिकॉर्ड कर लिया। कोई कुरान की महफिल में सुना रहा था, अल्लाह की रिकॉर्डिंग विजुअल डिवाइसेस ने रिकॉर्ड कर लिया। और फिर आज तो स्कैनर्स, आज ECGs जो है वो दिल की एक्टिविटी को रिकॉर्ड करती हैं, EEGs जो है वो ब्रेन की एक्टिविटीज़ को रिकॉर्ड करती हैं। आज कितने कितने MRIs हैं, CT स्कैन्स हैं, हमारे अंदर बाहर को स्कैन कर लेते हैं। याद रखिएगा, मेरे रब के स्कैनर्स, मेरे रब की EEGs, अलीमुम बिज़ाते सुदूर, वो दिलों के राज जानता है, उसकी रिकॉर्डिंग डिवाइसेस और उसकी स्कैनर्स बहुत मजबूत हैं। ये वो तस्वुर है जो सूरह यासीन समझा रही है। मैं तो कहती हूँ, अगर सिर्फ सूरह यासीन की आयत को ही याद रखें तो हमारी ज़िंदगी का तकवा और फ़िक्र आखरत हमारी इस्लाह का ज़रिया बन जाए। अल्लाह फरमा रहे कि हम सब कुछ लिखते चले जा रहे हैं, रिकॉर्ड करते जा रहे हैं, और कैसे, कुल शैइन अहसैनाहू फी इमामिन मुबीन, स्टैटिस्टिकली रिकॉर्ड किया जा रहा है। ये पहला रकू जो है ये फिक्र आखरत ईमान की इस्लाह का जरिया बनता है, और फिर दूसरा रकू जो है वो अकीदा रिसालत के हवाले से है। उन्हें मिसाल दो, एक बस्ती वालों का किस्सा सुनाओ, जब उसमें रसूल आए थे, हमने उनकी तरफ दो रसूल भेजे। बहुत से पीरियड्स ऐसे थे, हज़रत इब्राहिम और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत याहिया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। दे गोइंग टू बी सो मेनी पीरियड्स इन हिस्ट्री के जब दो दो नबी एट अ टाइम। उन्होंने दोनों को ही झुठला दिया। फिर हमने तीसरा मदद के लिए भेजा, और उन सब से हमने कहा, हम तुम्हारी तरफ रसूल की हैसियत से भेजे गए हैं। बस्ती वालों ने कहा, तुम कुछ नहीं हो मगर हम जैसे चंद इंसान, और खुदाए रहमान ने हरगिज कुछ नाजिल नहीं किया है, तुम महज झूठ बोलते हो। रसूलों ने कहा, हमारा रब जानता है कि हम ज़रूर तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजे गए हैं, और हम पर साफ साफ पैगाम पहुंचा देने के सिवाय कोई जिम्मेदारी नहीं है।
बस्ती वाले कहने लगे, हम तो तुम्हें अपने लिए फालिबद समझते हैं, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें संसार कर देंगे और हमसे तुम बहुत दर्दनाक सजा पाओगे। रसूलों ने जवाब दिया, तुम्हारी फालिबद तो तुम्हारी अपने साथ लगी है, क्या ये बातें तुम इसलिए कहते हो कि तुम्हें नसीहत की गई है? असल बात यह है कि तुम हद से गुजरे हुए लोग हो। इतने में शहर के दूर दराज गोशे से एक शख्स दौड़ता हुआ आया और बोला, ए मेरी कौम के लोगों, रसूलों की पैरवी इख्तियार कर लो, पैरवी करो उन लोगों की जो तुमसे कोई अजर ही नहीं चाहते, ठीक रास्ते पर हैं, आखिर क्यों ना मैं उस हस्ती की बंदगी करूं जिसने मुझे पैदा किया और जिसकी तरफ तुम सबको पलट कर जाना है, क्या मैं उनको छोड़कर दूसरे माबूद बना लूं? हालांकि अगर खुदाए रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो ना उनकी कोई शिफात मेरे काम आ सकेगी और ना ही मुझे छुड़ा सकेंगे। गोया अकीदा रसालत के साथ साथ अकीदा शफात की भी इस्लाह कर रही है, पूरा पूरा सफरे अदम की रुदात बताती है ना सूरह यासीन कि तुम्हारे साथ होगा क्या, क्या सवाल होंगे, उसके बाद क्या होगा और क्या क्या हैपनिंग्स हैं। पूरी अकीदा शफात कौन करेगा, कब करेगा, किसकी करेगा, किस मामले में करेगा बता दिया जा रहा है। अगर मैं ऐसा करूं तो सरी गुमराही में मुब्तला हो जाऊंगा, मैं तो तुम्हारे रब पर ईमान ले आया हूं, तुम भी मेरी बात मान लो। आखिरकार लोगों ने उसे कत्ल कर दिया, इस शख्स से कह दिया, दाखिल हो जा जन्नत में। उसने कहा, काश मेरी कौम को मालूम होता मेरे रब ने किस चीज़ की बदौलत मेरी मग़फ़रत फरमाई और मुझे बाइज़्ज़त लोगों में दाखिल फरमाया। गोया ये पता चल रहा है, हदीस पे आती है ना कि ये वो शख्स था जिसने ज़िंदा रहकर भी अपनी कौम की खैरख्वाही की और जिसने मर के भी अपनी कौम की खैरख्वाही की। उसके बाद ये जो नाफरमानी कौम ने नबियों पर ना ईमान लाने की थी ना, उस कौम पर हमने आसमान से कोई लश्कर नहीं उतारा, हम लश्कर भेजने की कोई हाजत नहीं रखते, बस एक धमाका हुआ और यकायक वो सब बुझ के रह गए। अफसोस बंदों के हाल पर, जो रसूल भी उनके पास आया उसका वो मजाक ही उड़ाते रहे। क्या उन्होंने देखा नहीं कि उनसे पहले कितनी कौमों को हम हलाक कर चुके हैं और उसके बाद वो कभी उसके उनकी तरफ पलट के ना आए? उन सब को एक रोज़ हमारे सामने हाजिर किया जाना है। उन लोगों के लिए बेजान ज़मीन एक निशानी है, हमने उसको ज़िंदगी बख्शी, उससे गल्ला निकाला जिससे ये खाते हैं, हमने खजूरों अंगूरों के बाग पैदा किए, उसके अंदर से चश्मे फोड़ निकाले ताकि ये सब उसके फल खाएं। ये सब कुछ उनके अपने हाथों का पैदा किया हुआ नहीं है, फिर क्या ये शुक्र अदा नहीं करते? पाक है वो ज़ात जिसने जुमला एग्ज़ाम के जोड़े पैदा किए, हाँ वो ज़मीन की नबातात में से हों या खुद उनकी अपनी जिन्स में से या उन अशिया में से जिनको वो जानते नहीं। इनके लिए एक और निशानी रात है, हम उसके ऊपर से दिन हटा देते हैं तो उन पर अंधेरा छा जाता है, सूरज वो अपने ठिकाने की तरफ चला जा रहा है। ये ज़बरदस्त अलीम हस्ती का बांधा हुआ हिसाब है। और चाँद, उसके लिए तो हमने मंजिलें ही मुकर्रर कर दी, यहाँ तक कि उनसे गुजर कर फिर वो खजूर की सूखी हुई शाख की तरह रह जाता है, ना सूरज के बस में है कि वो चाँद को पकड़ ले और ना दिन रात पर सबकत ले जाती है, सब एक एक फलक में तैर रहे हैं। क्या समझाया जा रहा है, बताया और समझाया इन आयात में ये जा रहा है कि देखो अल्लाह की सारी मखलूक, कायनात की सारी मखलूक एक हालत से दूसरी हालत में चलती चली जा रही है, सारी की सारी मखलूक सफ़र की हालत में है, एक हालत से दूसरी हालत, सूरज आता है गरूब होता है फिर अगले दिन फिर आता है, चांद की हालतें बदलती चली जा रही हैं। समझाया ये जा रहा है, ए हज़रत इंसान, तेरी भी हालतें बदलती जाएंगी, तेरे भी तू भी सफ़र की हालत में है, पहले तेरा हमल, फिर वज़ाए हमल, फिर बचपन, फिर जवानी, फिर बुढ़ापा, फिर मौत, तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या कायनात की कोई चीज़ स्टैंड स्टिल पे आ जाती है? सफ़र रवा है ना, तो लिहाजा इस मौत के बाद भी तुम्हारा अगला अबदी सफ़र अदम चलता रखेगा। उनके लिए ये भी निशानी है कि हमने उनकी नस्ल को भरी हुई कश्ती में सवार कर दिया, फिर उनके लिए वैसी ही किश्तियाँ और पैदा की जिन पर ये सवार होते हैं, हम चाहें तो उन्हें गर्क कर दें, कोई उनकी फरियाद सुनने वाला ना हो और किसी तरह ये बचाए ना जा सकें, बस हमारी रहमत ही है जो उन्हें पार लगाती है और एक वक्त खास तक जिंदगी से मुतमत्ते होने का फायदा दे देती है। गोया ये समझाने के बाद कि तुम्हारी जिंदगी का एक एंडलेस लाम उतना ही सिलसिला सफर का जारी रहेगा, इस आयत में अब ये समझाया जा रहा है कि तुम
अगर ये चाहते हो कि तुम सफ़र में रहने वाले मुसाफिर तुम्हारी नैया, तुम्हारी ज़िंदगी की कश्ती, तुम्हारी ज़िंदगी की नैया पार लग जाए, तो तुम्हारी ज़िंदगी की नाव और तुम्हारी ज़िंदगी की कश्ती अल्लाह की रहमत के बग़ैर पार नहीं लग सकती। क्या करो, अल्लाह से अल्लाह की बख्शिश और रहमत मांगो। मौत के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुआ के मांगने की ताकीद फरमाते हैं, रब्बिग़फिर वरहम वअंता खैरुर राहिमीन, और ये आयत भी मरने से पहले अल्लाह की रहमत के सवाल की तरफ माइल कर रही है, क्योंकि अगला सफ़र कैसे पार लगेगा, अल्लाह की रहमत के बग़ैर पार नहीं लगेगा। उन लोगों से जब कहा जाता है कि बचो उस अंजाम से जो तुम्हारे आगे और तुम्हारे पीछे गुजर चुका है, शायद ही कि तुम पर रहम किया जाए, तो सुनी अनसुनी कर देते हैं। उनके सामने उनके रब की आयत में से जो भी आयत आती है उसकी तरफ मुल्तफित, यानी उसकी तरफ तवज्जो ही नहीं करते। और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह ने जो रिस्क तुम्हें दिया है उसमें से कुछ अल्लाह की राह में खर्च करो, तो ये लोग जिन्होंने कुफ्र किया है ईमान लाने वालों को जवाब देते हैं, क्या हम उनको खिलाएं जिन्हें अगर अल्लाह चाहता तो खुद ला देता, तुम तो बिल्कुल ही बहक गए हो। गोया अगले सफर की आसानी के लिए इस आयत में सदका, खैरात, अल्लाह की राह में खर्च करने और इन्फाक फी सबीलिल्लाह की तरफ माइल किया जा रहा है। अल्लाह ने कुरान में भी तो फरमाया ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अन्फिकू मिन क़ब्लि अन यातिया यौमुन ला बैउन फीही वला खुल्लतुन वला शिफ़ातुन वल्काफिरूना हुमुज़्ज़ालिमून। ए लोगो, मौत के दिन से पहले पहले, जिसके बाद ना दोस्ती ना सिफारिश, कोई चीज़ नहीं रह जानी, उससे पहले पहले खर्च करो, और अगर नहीं करते तो तुम तो खुद बड़े ज़ालिम हो, तुम तो खुद बहुत ज़ालिम हो, अपनी जान पर जुल्म करते हो, तुम्हारे पास माल है। आपने भी इसीलिए फरमाया ना कि खर्च करो, खर्च करो उस वक्त से पहले जब जान लोगों पे आ जाए और तुम कहने लगो मेरा माल इस वक्त फलां को दे दो, फलां को दे दो। इब्ने आदम, ये माल उस वक्त तेरा नहीं, वो तेरे वारिस का है। आपने इसीलिए फरमाया था, आपने फरमाया था जहन्नुम की आग से बचो चाहे खजूर का एक टुकड़ा देख। तो यही वो आयत बता रही है कि अल्लाह से अल्लाह की रहमत तो मांगो, लेकिन सिर्फ दुआओं पे तकिया ना करो, खुद भी जहन्नुम की आग को और अल्लाह के गजब को ठंडा करने के लिए अल्लाह की राह में खर्च करो। ये लोग कहते हैं ये कयामत की धमकी आखिर कब पूरी होगी, बताओ अगर तुम सच्चे हो। दरअसल ये जिस चीज़ की राह तक रहे ना, वो तो बस एक धमाका है जो यकायक उन्हें उस हालत में धर लेगा जब ये अपने दुनियावी मामलात में झगड़ रहे होंगे, और उस वक्त ये वसीयत तक नहीं कर सकेंगे, ना अपने घरों तक पलट सकेंगे। सूरह यासीन अब ये सिखा रही है कि मौत से पहले पहले अपनी वसीयत कर लो। हदीस में भी अल्फाज हैं, फरमाया गया कि जो शख्स अपने माल में कुछ वसीयत करना चाहता है उसे चाहिए कि 3 दिन 3 रातें इस हाल में ना गुजरें कि उसके पास उसकी वसीयत लिखी हुई मौजूद हो। फिर इसके बाद क्या होगा, एक सूर फूंका जाएगा और यकायक अपने रब के हजूर अपनी कब्रों से निकल पड़ेंगे। पूरा सफर एकदम नरेट करके सुनाया जा रहा है ना, निकल पड़ेंगे और निकल के क्या कहेंगे, घबरा कर कहेंगे, अरे ये किसने हमें हमारी ख्वाबगाहों से उठा खड़ा किया। ये कौन कहेगा, ये काफिर, फासिक, फाजिर, बेनमाजी, गुनाहगार तो नहीं कहेंगे, उनको तो अजाब के फरिश्ते सोने की कोई मोहलत ही नहीं देंगे कब्र के अजाब में। ये तो वो लोग कहेंगे जिनको मुनकिर और नकीर के तीनों सवाल दुरुस्त ये थे, और फिर आवाज आ गई थी कि इनकी कब्र को जन्नत का बाग बना के फिर कह दिया गया था तुम सो जाओ जैसे नई दुल्हन सोती है। और फिर हदीस बताती है कि फिर इन सोने वालों को ना सुबह शाम 2 दफा उठा के उस जन्नत की खिड़की से इनके जन्नत का घर का और महल का नजारा भी कराया जाएगा। तो सूर के फूंकने पर जब ये उठेंगे तो ये वो खुश नसीब होंगे, वो कहेंगे हमें किसने जगाया, ये वही चीज़ है जिसका खुदाए रहमान ने वादा किया था और रसूलों की बात सच्ची थी। एक ही ज़ोर की आवाज़ होगी और सब के सब हमारे सामने हाजिर कर दिए जाएंगे। फिर उसके बाद क्या होगा, आज किसी पर ज़रा बराबर जुल्म नहीं किया जाएगा और तुम्हें वैसा ही बदला दिया जाएगा जैसे तुम अमल करते थे। आज जन्नती लोग मज़े करने में मशगूल हैं और उनकी बीवियां घने सायों में मसनदों पर तकिए लगाए हुए हर किस्म की लजीज चीज़ें खाने पीने को उनके लिए मौजूद है, और क्या है, जो कुछ वो मांगेंगे उनके लिए हाजिर है। और फाइनली सलामुन कौलुम मिन रब्ब
रहीम, रहमान रब रहीम, रब की तरफ से उनको सलाम भी है। अल्लाह हमें इन में बना दे, अल्लाह इस जन्नत के हसूल का ज़ौक शौक लगन अता फरमा दे, अल्लाह इससे महरूम रह जाने की फ़िक्र अता फरमा दे, अल्लाह इसके लिए अपने तन मन धन माल औकात सब पेश करने की तौफीक अता फरमा। और फिर इसके बरक्स क्या होगा, ए मुजरिमो आज तुम छट के अलग हो जाओ, बदहद अलग हैं, जानी अलग हैं, खाइन अलग हैं, सूदखोर अलग हैं, सब अलग हो जाओ। आदम के बच्चों, क्या मैंने तुम्हें हदायत नहीं की थी कि शैतान की बंदगी ना करो, वो खुला दुश्मन है, और मेरी बंदगी करो ये सीधा रास्ता है। मगर इसके बावजूद उसने तुम में से गरोह कसीर को गुमराह कर दिया, क्या तुम अक्ल नहीं रखते, ये वही जहन्नुम है जिससे तुम्हें डराया जाता था, जो कुफर तुम दुनिया में करते हो उसकी पादाश में अब इसका ईंधन बनो। आज हम उनके मुंह बंद किए देते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, उनके हाथ हमसे बोलेंगे, उनके पाँव गवाही देंगे कि ये दुनिया में क्या कमाई करते रहे। अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से लोग जब अल्लाह के हजूर हाजिर होंगे और अल्लाह के हजूर लोगों को पहले बोलने की मुहलत दी जाएगी, एक सवाल जवाब की हिसाब किताब की नशिस्त होगी, उसके बाद लोगों की ज़बानें बंद कर दी जाएंगी, और फिर लोगों की ज़बानें बंद करने के बाद अल्लाह के हुक्म से जो खाल है, जो स्किन है, जो हमारे सारे एक्सपोज बॉडी पार्ट्स को कवर करती है, वो खाल को स्किन को कुव्वत गोयाई दे दी जाएगी। और कुरान में आगे हम पढ़ेंगे कि जब वो बोलेगी और इंसान के ख़िलाफ़ गवाही देगी तो इंसान खुद हैरान होगा कि ये तो मेरे हाथ हैं, ये तो मेरे पाँव हैं, और फिर ये आज़ा कहेंगे कि तुमने गुनाह करते वक्त क्या कभी सोचा था कि हम तुम्हारे खिलाफ़ गवाही देंगे। तो गोया ये इंसान के आज़ा उसके ख़िलाफ़ गवाही देंगे और वो बोलेंगे और वो कुव्वते गोयाई दिए जाएंगे। और अल्लाह के लिए ये कुछ मुश्किल नहीं है। अब वैसे मैं आपको बताऊं, आज साइंस भी इस बात पे रिसर्च कर रही है और उसको एक थ्योरी कहते हैं, अभी ये लॉ नहीं बना है, लेकिन इसको एक थ्योरी कहते हैं, स्किन स्पीच थ्योरी। और ये स्किन स्पीच थ्योरी पर काम करने वाले साइंटिस्ट का ख्याल है कि हमारी स्किन, इंसान की जो खाल है स्किन और उसके नाखून, चूँकि इनके अंदर सिलिका जो है और सिलिकन का कंटेंट बहुत ज़्यादा है, तो हमारी स्किन और हमारे नेल्स जो हैं वो वन ऑफ द बेस्ट रिकॉर्डिंग मीडिया है, और ये सब कुछ हमारी आवाज़ों को यही रिकॉर्ड कर रही है, और इसको रीप्ले भी किया जा सकता है। और आज साइंटिस्ट दे आर वर्किंग एट इट एंड दे आर ट्राइंग कि हमारी स्किन के अंदर जो रिकॉर्डिंग्स और नेल्स में जो रिकॉर्डिंग्स हैं उसको रीप्ले कर लें, ताकि चोर डाकू चक्के जालिम सबकी स्किन गवाही दें। इंसान के लिए तो अभी तक ये मुमकिन हुआ नहीं, मेरे खालिक मालिक रब के लिए, मालिक यौमिद्दीन के लिए कुरान में जब इसका तस्करा आ गया तो ये बहुत ही आसान है। हम चाहें तो उनकी आंखें मूंद दें, फिर ये रास्ते की तरफ लपक कर देखें, कहीं से उन्हें रास्ता सुझाई दे। हम चाहें तो उन्हें उनकी जगह पर ही इस तरह मस्क करके रख दें कि ना आगे चल सकें ना पीछे। जिस शख्स को हम लंबी उम्र देते हैं ना, उसकी साख ही को उलट देते हैं। क्या ये हालत देखकर उन्हें अक्ल नहीं आती? अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अर्ज़लिल उमर। हमने इस नबी को शेर नहीं सिखाया और ना ही शायरी उसको जेब है, ये तो एक नसीहत है और साफ पढ़ी जाने वाली किताब, ताकि वो हर उस शख्स को ख़बरदार कर दे जो जिंदा है और इनकार करने वाले पर हुज्जत कायम हो जाए। क्या ये लोग देखते नहीं हैं हमने अपने हाथों की बनाई हुई चीज़ों में से इनके लिए मवेशी पैदा किए हैं और अब ये उसके मालिक हैं? हमने उन्हें इस तरह उनके बस में कर दिया कि उनमें से किसी पर सवार होते हैं, किसी का गोश्त खाते हैं, और उनके अंदर उनके लिए तरह तरह के फ़ायदे और मशरूबात हैं। फिर क्या ये शुक्रगुजार नहीं होते? ये सब कुछ होते हुए उन्होंने अल्लाह के दूसरे खुदा बना लिए हैं और उम्मीद रखते हैं कि उनकी मदद की जाएगी। तुम्हारा ख्याल है कि तुम शिर्क करोगे, तौहीद से रुकोगे और अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा? और तुम्हारा ये भी ख्याल है कि तुम्हारे मुशरिक तुम्हारी मदद करेंगे? वो उनकी कोई मदद नहीं कर सकते, बल्कि ये लोग उल्टे उनके लिए हाजिर बात लश्कर बने हैं। अच्छा, जो बातें ये बना रहे हैं वो तुम्हें रंजीदा न करें, उनकी खुली छुपी सब बातों को हम जानते हैं। क्या इंसान देखता नहीं है? हमने सफ़र अदम अगला सफ़र बताने के बाद अब ओरिजिन की तरफ तवज्जो।
हमने उसे नुतफे से पैदा किया, फिर वो सड़ी झगड़ालू बनकर खड़ा हो गया। अब वो हम पे मिसालें चस्पा करता है, अपनी पैदाइश को भूल जाता है, कहता है कौन इन हड्डियों को जिंदा करेगा जब ये बोसीदा हो चुकी हों। हाँ, वो जिसने पहली बार हड्डियों को किसी ना चीज़ से बना लिया था, क्या वो बोसीदा हड्डियों को फिर जिंदा नहीं कर सकता? उनसे कहो वही जिंदा करेगा जिसने उन्हें पहली बार पैदा किया था, और वो तख्लीक का हर काम जानता है। वही है जिसने तुम्हारे लिए हरे भरे दरख्त से आग पैदा कर दी और तुम उससे अपने चूल्हे रोशन करते हो। ये जो आयत में कहा जा रहा है ना कि हरे भरे दरख्त से आग पैदा कर दी, एक तो मेरा ख्याल है आप सभी जानते हैं कि हम दरख्तों को और इनके खुश्क पत्तों ही को जलाकर लकड़ी के साथ आग वगैरह बनाई जाती है, और इन्हीं दरख्तों की लकड़ी से फिर कोयला वगैरह भी बन जाता है। और वैसे इससे मुराद उस दौर में पुराने ज़माने में जो दिया सलाई और मैच स्टिक्स वगैरह नहीं होती थी, तो या तो पत्थरों को फायर स्टोन्स को आपस में रगड़ के आग पैदा की जाती थी और आग लगाई जाती थी, और या फिर दो किस्म की टहनियाँ, दो दरख्तों की टहनियाँ जिन्हें मर्क और अफार कहा जाता है, इनकी टहनियों को आपस में रगड़ने की वजह से जो शोला या अंगारा उठता था उसको भी फायर स्टोन्स या फ्लिंट स्टोन्स के लिए की तरह यूज किया जाता था। और ये जो हरे भरे दरख्त का कॉन्सेप्ट बताया जा रहा है कि उससे तुम आग जलाते हो, आज ये बहुत ही साइंटिफिक सी आयत भी है। आपको पता है कि ये जो सारे ग्रीन प्लांट्स हैं और जो ग्रीन ट्रीज हैं, इनके पत्तों में खास ग्रीन मवाद है जिसे क्लोरोफिल कहा जाता है, और ये क्लोरोफिल वो कॉम्पोनेंट है जो सारी की सारी सूरज की सनलाइट की तवानाई और हरारत को ट्रैप करता है, और ट्रैप करके इसको एनर्जी में कन्वर्ट करता है और कुवत और हरारत में कन्वर्ट करता है। इन पौधों को खाने की वजह से जो सारे के सारे चरिंद परिंद हैं, इनके अंदर ताकत और कुवत और एनर्जी आती है, उनसे और पौधों से इंसान भी कुवत और एनर्जी लेता है। और सिर्फ यही नहीं, ये सारे के सारे ग्रीन प्लांट्स जो कितने हजारों करोड़ों साल पहले मर गए, गिर गए, दब गए प्रेशर की वजह से, इन्हीं से कोयला भी बना, गैस भी बना, पेट्रोल डीजल सब सोर्सेस इन्हीं से आते हैं। क्या वो जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा की है वो इस पर कादिर नहीं है कि इन जैसों को पैदा कर सके? क्यों नहीं, जबकि वो माहिर खल्लाक है। वो तो जब किसी चीज़ का इरादा करता है ना, तो उसका काम बस ये है कि वो क्या कहता है, अय्यलहू कौन फयकून, वो कहता है हो जा तो बस वो हो जाता है। पाक है वो जिसके हाथ में हर चीज़ का मुकम्मल इक्तदार है, और उसी की तरफ तुम पलटाए जाने वाले हो। अल्लाह सुभाना ताला, जिस दिन तेरी तरफ पलटाए जाएं उस दिन हमसे राज़ी हो जाना। अल्लाह हमें उस दिन की घबराहटों और वहशतों से बचा लेना। अल्लाह सुभाना ताला आज हमें ऐसा बना दे कि उस दिन हम तुझे पसंद आ जाएं, उस दिन तू हमसे राज़ी हो जाए। अल्लाह उस दिन मुश्किल हिसाब न लेना, पूछ गिछ न करना, सवाल जवाब न करना। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा। सूरा अस्सौफात, मक्की सूरत, 5 रकुआत, 182 आयात, तरतीब के एतबार से 37th नंबर पर आती है, और पहली ही आयत में वस्वाफात का लफ्ज, इसकी वजह से इसका नाम। मज़मीन में अगर हम देखें तो पता चलता है कि ये मक्का के मुतवस्सित यानी दरमियाना जो सेकंड पीरियड है उसमें ये सूरत जो है वो नाजिल हुई है। और मज़मून अगर आप सूरा सवाफात का देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत के नाम मानने वाले जो पूरे तकब्बुर के साथ जमे हुए थे और आप पर इतराज़ात करते थे और मजाक उड़ाते थे, उनका जवाब जो है वो दिया जा रहा है। और ये वो पीरियड है जो हिजरत हबशा के बाद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बमुश्किल 30-40 सहाबा इकराम का एक ग्रोह जो है वो रह गया। उस वक़्त मुशरिकीन मक्का को झंझोड़ा गया है, उनको मुतनब्बे किया गया है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साथियों को तसल्ली दी गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्सौफाति सौफ़न, फज़्ज़ाजिराति ज़ज़रन, फ़त्तालियाति ज़िक्रन, इन्ना इलाहुकुम लवाहिद। कसम है सफ़ बांधने वालों की। सौफ़ाति सफ़ा से मुराद फरिश्ते हैं। अल्लाह सुभान व तआला का ये अंदाज़ है कि मुख्तलिफ़ सूरतों में
खास तौर पर जो बिल्कुल टुवर्ड्स द एंड जो सूरतें सिपारे हैं उसके अंदर तो बहुत कसर से अल्लाह सुबहाना ताला अपनी मखलूक की कसम खाते हैं, अपनी मुख्तलिफ तख्लीक और मखलूकात की कसम खाते हैं। और कसम खाने का मकसद एक तो ये है कि अल्लाह उसकी कसम खाकर कोई एक हकीकत बयान करते हैं। जैसे यहाँ पर फरिश्तों की कसम खाकर उनकी सिफात दिखाकर अल्लाह ने क्या कहा है, इन्ना इलाहुकुम लवाहिद, कि तुम्हारा रब एक है। तो तौहीद को रासिख करने के लिए, अल्लाह की वहदानियत की दलील देने के लिए अल्लाह ने फरिश्तों की कसम खाकर अपनी बात में जोर पैदा किया है। दूसरा, अल्लाह सुबहाना ताला उस मखलूक की कसम खाकर उसकी कुछ सिफात बताता है ताकि ये जाहिर हो जाए कारी कुरान को और ये बात समझ में आ जाए कारी कुरान को कि ये अल्लाह सुबहाना ताला की बड़ी महबूब और पसंदीदा मखलूक है जिसकी अल्लाह सुबहाना ताला कसम खा रहा है। और पसंदीदा और महबूब जो मखलूक है उसकी ये सिफात हैं ताकि वो कारी कुरान अपने अंदर भी वो सिफात और वो सरगर्मियाँ और रवैये पैदा करके अल्लाह का महबूब और मुकर्रब बनने में कामयाब हो जाए। तो फरिश्तों की सिफत बताई जा रही है कि चूंकि अल्लाह एक है, अल्लाह वाहिद है, तो सारे के सारे फरिश्ते उस वाहिद उस एक इलाह के आगे सफ बस्ता हो जाते हैं। कैसे? उसकी फरमा बरदारी में, उसकी बंदगी में, उसकी तस्बीहात में, उसके सजदे में। और आपको पता है कि अल्लाह सुबहाना ताला के लिए फरिश्ते जो हैं वो पूरे कायनात का निज़ाम चलाते हैं। अल्लाह जब अहकामात देता है तो सफ बस्ता होकर सुनते हैं और फिर सफ बस्ता होकर ज़मीन से आसमान में जल्दी जल्दी से उड़ते फिरते हैं और अल्लाह की बंदगी और अतात करते हैं। और फिर क्या करते हैं, फज़ाजिराती जजरन से मुराद है कि झड़कते हैं। इससे मुराद मलिकुल मौत है, इससे मुराद मलिकुल मौत है, जो काफिर और गुनाहगार की मौत के वक़्त जब रूह उसके जिस्म के साथ चिपक जाती है तो अल्लाह सुबहाना ताला कुरान में फरमाते हैं ना कि फिर वो फरिश्ते उसके चेहरों पर, उसके पहलुओं पर, उसके कूलों के ऊपर ज़रबे लगाते हैं और उसको झड़कते हैं। तो इससे मुराद डांटने और फटकारने वाले फरिश्तों से मुराद गुनाहगारों की मौत के वक्त आने वाले मौत के फरिश्ते हैं। फत्तालियाती जिक्रन से मुराद वो है जो कलाम नसीहत सुनाने वाले हैं। इससे मुराद हज़रत जिब्राइल हैं जो फरिश्तों तक अल्लाह सुबहाना ताला के वही के अहकामात की तरसील के लिए मुंतखब किए गए। बुनियादी तौर पर अल्लाह बता रहे हैं कि देखो अल्लाह एक है, तो लिहाजा उस अल्लाह वाहिद के आगे फरिश्ते सफ बस्ता होके फरमा बरदार को के अल्लाह की अतात करते हैं, उसके अहकामात को सुनते हैं और उसके अहकामात को कैरी ऑन कंडक्ट करते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं और नाफरमानों के साथ सख्ती और तौबीख का मामला करते हैं। तो ऐ मुसलमानों, तुम भी क्या बन जाओ, ए अल्लाह वाहिद को मानने वालों, ए कलमाए तौहीद और कलमाए तैयबा पढ़ने वालों, तुम भी अल्लाह के आगे सफ बस्ता हो जाओ। सफ बंदी बजाते खुद एक बहुत बड़ा अमल है। बाजमात नमाज में वरकऊ मार राकेईन बुनियादी तौर पर सफ बंदी की तरबियत करता है। ये सफ बजाते खुद मोमिनों की बहुत तरबियत करती है, नज्म जब्त और डिसिप्लिन सिखाती है, इत्तेहाद इत्तेफाक भाईचारा बाहमी मोहब्बत बाहमी अखुवत आपस की खैर खाही सिखाती है, दिलों को जोड़ती है, आपस में सीमेंटिंग सब्सटेंस बन जाती है भाईचारे और मुस्लिम फ्रटर्निटी और ब्रदरहुड का। और फिर अदल और इंसाफ सिखाती है, मसावात सिखाती है। ये सफ बंदी जात पात ऊंच नीच रंग नस्ल सब को खत्म कर देती है, बुतान रंगों को तोड़ के मिल्लत में गुम हो जाकर दरस सिखा देती है। ये नज्म व ज़ब्त का अंदाज सफ बंदी का। और फिर जैसे कुरान में अल्लाह सुबहाना ताला मुसलमानों से कहता ना कि तुम क्या बन जाओ, बुनियान मरसूस, एक सीसा पिलाई दीवार बन जाओ, तो ये कहा जा रहा है कि अल्लाह एक है, उसकी तालीमात एक हैं, उसका दीन एक है, तो सफ बंदा सफ बस्ता हो जाओ, मुत्तहिद मुत्तफिक हो जाओ। और फिर सफ बस्ता बुनियान मरसूस बन के जहाँ अल्लाह की नाफरमानियाँ हो रही हैं वहाँ पर झिड़कियाँ देने वाले बन जाओ और अल्लाह की तालीमात को आम करने वाले बन जाओ। फरिश्तों के इस अमल को अपना लो अपने माशे में, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, भलाइयों का जिक्र करो बुराइयों से रोको, क्योंकि रब एक है जो मालिक यौम दीन है, उसके सामने हाजिर होने से पहले अहकामात लोगों तक पहुंचा दो। और जो ज़मीन और आसमानों को और तमाम उन चीज़ों का मालिक है जो ज़मीन और आसमानों में और सारे मशरिकों का मालिक है, अल्लाह ने कुरान में रब्बुल मशारिक
सारे मशरक और सारे मगरब का तذکرہ کیا ہے. یاد رکھیے گا ویسے تو مشرق جو ہے وہ جغرافیکلی ایک ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ مختلف علاقوں کا, مختلف بستیوں کا, ندرن ہیمسفیئر کا, صدرن ہیمسفیئر کا, آرٹک کا, انٹارکٹک کا, سب کے مشرق اور مغرب الگ الگ ہیں. اور صرف یہی نہیں, ایک ہی بستی اور ایک ہی علاقے کا مشرق مختلف موسموں میں فرق ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہر اگلے دن سورج جس زاویے اور جس اینگل اور جس ڈگری سے مشرق کی ڈان یا طلوع کرتا ہے, اس سے ہلکا سا پوائنٹ کچھ ڈگری کا فرق اگلے دن ہوتا ہے. تو آہستہ آہستہ یہ مشرق کے اینگلز اور ڈگریز بدلتے جاتے ہیں ہورائزن پہ. اسی طرح غروب ہونے کی ڈگریز بدلتی جاتی ہیں گرمی اور سردی میں. تو لہٰذا مشرق ایک نہیں, مغرب ایک نہیں. ہم نے آسمان دنیا کو تاروں کی زینت سے آراستہ کیا ہے, اور ہر شیطان سرکش سے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے یہ شیاطین ملائے اعلیٰ کی باتیں نہیں سن سکتے, ہر طرف سے مارے اور ہانکے جاتے ہیں, اور ان کے لیے پہم ایک عذاب ہے. تاہم اگر کوئی ان میں سے کچھ لے اڑے تو ایک تیز شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے. کیا پیچھا کرتا ہے؟ شہاب ثاقب, شہاب مبین. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں متفرق مقامات پر ستاروں کے بنانے کی وجوہات بتائی ہیں. ستارے اللہ نے بنائے ہیں, زین السما دنیا بمصابیحا, روشن چراغ بنائے ہیں اس آسمان کو خوبصورت کرنے کے لیے, آسمان کو سجانے کے لیے. دیکھنے والا شخص جب آسمان کو دیکھتا ہے تو اس کے حسن میں اضافہ کرنے کے لیے, ہمارے نگاہوں کو ایک حسین نظارہ اور منظر دکھانے کے لیے. پھر یہ آسمان جو ہیں, اللہ قرآن میں بتاتا ہے کہ یہ مضبوط قلعے ہیں آسمان کی حفاظت کے لیے. لیکن میرا رب کتنا لطیف ہے اور کتنا باریک بین ہے اور کتنا بہترین مصور ہے کہ اللہ نے آسمان میں ان ستاروں کو قلعے تو بنائے ہیں آسمان کی حفاظت کے لیے, لیکن یہ دیکھنے کے لیے اگر بڑے بڑے عجیب سے قلعے آسمان سے معلق لٹک رہے ہوتے تو شاید دیکھنے والے کو یہ نظارہ خوبصورت نہ لگتا. تو ان قلعوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے روشن اور چمکدار بنا دیا. یہ دوسری وجہ ہے اور یہ دوسرا مقصد ہے جس کے لیے ستارے بنائے گئے. اور پھر ستارے رہنمائی کے لیے, ہدایت کے لیے. آسمان پر چمکتے ہوئے ستارے آج بھی, جب ایک سے ایک نیویگیشن سسٹمز موجود ہیں, لیکن بہت دفعہ انٹرنیٹ, بہت دفعہ سب چیزیں ختم ہو جاتی ہیں, دنیاوی نیویگیشنز ختم ہو جاتی ہیں, لیکن آسمان کے یہ نیویگیٹرز کب سے چمک رہے ہیں. وہ نارتھ پول ہے, وہ کانسٹلیشنز ہیں جو آسمان میں ہیں, وہ مسافروں کو صحراؤں میں, سمندروں میں سفر کرنے والے مسافروں کو پریکٹیکل جغرافیکل رستے دکھاتی ہیں. اور صرف دنیا کی زمین پر رہنمائی نہیں, یہ ستارے جو ہیں اللہ کی نور کی رہنمائی کر کے صراط مستقیم کی طرف بھٹکے ہوئے گناہگاروں کو, فاسقوں کو, فاجروں کو صراط مستقیم کے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. اور پھر پانچواں مقصد, یہ ستارے شوٹنگ سٹارز یا شہاب ثاقب کی شکل میں استعمال کر کے جنوں اور آسمان کی خبریں لینے والوں کو مار بھگانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. یہ پانچ مقاصد ہیں جو اللہ نے ستاروں کے بنانے کے قرآن میں مذکور کیے. یہ جو شہاب ثاقب کا تصور ہے وہ ہمیں ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے. ترمذی میں حدیث اس آیت کے حوالے سے ابواب تفسیر میں آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کی محفل میں تشریف فرما تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے سوال کیا کہ جب تم آسمان پر ایک ستارہ ٹوٹتا ہوا دیکھتے تھے تو تم کیا کہتے اور کیا سمجھتے تھے؟ تو صحابہ اکرام نے, جو دور جاہلیت میں ان کا انداز تھا, انہوں نے کہا کہ جب ہم آسمان پر ستارہ ٹوٹتا ہوا دیکھتے تھے تو ہم کہتے اور ہم سمجھتے تھے کہ کوئی ایک بڑا شخص یا پیدا ہو گیا یا فوت ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ ستارے کسی کے پیدا ہونے یا فوت ہونے سے نہیں ٹوٹتے, یہ کیوں ٹوٹتے ہیں؟ پھر آپ نے ایک طویل رداد بتائی. آپ نے بتایا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کام کے کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو حاملان عرش فرشتے تسبیح کرتے ہیں, اور پھر اس تسبیح کو آگے منتقل کیا جاتا ہے, اور ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک فرشتے تسبیح سن کر دوسرے آسمان کے فرشتے اور پھر اگلے اگلے آسمانوں کے فرشتے تسبیح کرنے لگتے ہیں. یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے کہ سارے آسمانوں میں تسبیح گونج جاتے ہے. پھر سب سے اوپر والے آسمان کے فرشتے حاملان عرش فرشتوں سے پوچھتے ہیں, تمہارے رب نے, اللہ نے کیا حکم اور کیا فیصلہ کیا ہے؟ اور پھر وہ فیصلہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے فرشتوں کو منتقل کیا جاتا ہے.
तस्बीह गूंज रही है और वो फैसला अल्लाह का हुक्म जो है वो एक से दूसरे आसमान में मुंतकिल किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस अल्लाह के हुक्म और फैसले की तरसील और इंतकाल यानी एक से दूसरे आसमान तक मुंतकिल होने के मरहले में कुछ जिन्नात आसमान की टो लेने के लिए, वो जिन्नात जो आमिलों के और काहिनों के कब्जे में है ना, वो आसमान की टो लेने के लिए जाते हैं और सुनगुन लेते फिरते हैं। अब जब ये फरिश्ते इन जिन्नात को वहां बैठे देखते हैं तो वो शहाबे साकिब और सितारे मार कर उनको वहां से भगा देते हैं। मैंने आपको बताया था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले जिन्होंने इस बात को महसूस किया था कि आसमान दुनिया, क्योंकि कुरान को लौहे महफूज से आसमान दुनिया पर उतारा गया था, कि इन्होंने महसूस किया था कि आसमान दुनिया की हिफाजत पहले से ज़्यादा सख्त हो गई है। उन्होंने कहा था कि पहले तो हम कुछ ना कुछ बात उड़ा लेने में कामयाब हो जाते थे, लेकिन अब हम जाते हैं तो एक शहाबे साकिब फ़ौरन अपना पीछा करता हुआ पाते हैं। अब अगर इनसे पूछो कि उनकी पैदाइश ज़्यादा मुश्किल या उन चीज़ों की जो हमने पैदा कर रखी हैं, तो उनको तो हमने लेसदार गारे से पैदा किया, तुम अल्लाह की कुदरत के करिश्मों पर हैरान हो और ये उसका मजाक उड़ा रहे हैं। समझाया जाते हैं तो समझ के नहीं देते, कोई निशानी देखते हैं तो इसे ठट्ठों में उड़ा देते हैं और कहते हैं कि ये तो सरी जादू है। भला कहीं ऐसा हो सकता है कि जब हम मर चुके हों और मिट्टी बन जाएं, हड्डियों का पिंजर रह जाएं, उस वक़्त हमें ज़िंदा करके उठाया जाए? और क्या हमारे अगले वक्तों के आबाओ अजदाद अभी उठाए गए हैं? उनसे कहो हाँ, तुम खुदा के मामले में बेबस हो, तुम खुदा के मुकाबले में बेबस हो, बस एक ही झिड़की होगी और यकायक अपनी आँखों से वो सब कुछ जिसकी खबर दी जा रही है ना, वो देख रहे होंगे। उस वक्त ये कहेंगे हाय हमारी कमबख्ती, ये तो यौमुल जज़ा है, ये तो वही फैसले का दिन है जिसका तुम इनकार करते थे। हुक्म होगा घेर लाओ सब जालिमों को, लाइन में ना बनाना, और उनके साथियों को और उनके माबूदों को जिनको वो अल्लाह को छोड़कर बंदगी करते थे, फिर इनको जहन्नुम का रास्ता दिखाओ। और फिर जहन्नुम का रास्ता दिखाने से पहले क्या कहा जाएगा? नहीं नहीं जरा ठहराओ इन्हें, इनसे तो भी कुछ पूछगिछ भी करनी है। क्या हो गया तुम्हें? अब तुम एक दूसरे की मदद क्यों नहीं करते? अरे आज तो ये अपने आप को एक दूसरे के हवाले किए दे रहे। इसके बाद ये एक दूसरे की तरफ मुड़ेंगे, बाहम लड़ना शुरू कर देंगे, पैरवी करने वाले अपने पेशवाओं से, यानी जिनको लोग दुनिया में फॉलो कॉपी आइडलाइज करते थे ना, अपने पेशवाओं से कहेंगे तुम हमारे पास सीधे रुख से आते थे। वो जवाब देंगे नहीं, बल्कि तुम खुद ही ईमान लाने वाले नहीं थे, हमारे तुम पर कोई जोर तो नहीं था, तुम खुद ही सरकश थे। आखिरकार हम अपने रब के इस फरमान के मुस्तहिक हो गए कि हम मजाब का मजा चखने वाले हैं, सो हमने तुम्हें बहकाया, हम खुद बहके हुए हैं। हम सब इस लम्हे फिक्र पे देखें कि हम किसको कॉपी कर रहे हैं, हम किसको फॉलो और ग्लैमराइज करते हैं, कहीं ऐसों के लिए ही जो हमें खुदा न खास्ता जहन्नम के गड़े में लेके जाने वाले हैं? और फिर ये भी सोचें कि जो लोग हमें कॉपी और फॉलो करते हैं, हम उनके लिए क्या नमूना और क्या रोल मॉडल फराहम कर रहे हैं? इसी तरह वो सब उस रोज़ अजाब में मुश्तरक होंगे। हम मुजरिमों के साथ यही करते हैं। ये वो लोग थे जब उनसे कहा जाता था ना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है, तो ये घुमंड में आ जाते थे और कहते थे क्या हम एक शायर मजनू की खातिर अपने माबूदों को छोड़ दें? हालांकि वो हक लेकर आया था और उसने रसूलों की तस्दीक भी की थी। अब उनसे कहा जाएगा तुम लाजिमन दर्दनाक सज़ा का मजा चखने वाले हो और तुम्हें जो भी बदला दिया जा रहे उन्हीं आमाल का दिया जा रहा है जो तुम करते थे। लेकिन इससे कौन बचेगा? अल्लाह के चीदा बंदे इस अंजाम बद से महफूज रहेंगे, उनके लिए जाना बूझा रिस्क है, हर तरह की लजीज चीज़ें, वो नेमत भरी जन्नतें जिसमें वो इज्जत के साथ रखे जाएंगे, तख्तों पर आमने सामने बैठेंगे, शराब के चश्मों से सागर भर भर के उनके दरमियान फिराए जाएंगे, चमक हुई शराब जो पीने वालों के लिए लज्जत होगी, ना उनके जिस्म को कोई नुकसान होगा और ना ही अकल इससे ख़राब होगी, उनके पास निगाहें बचाने वाली खूबसूरत आँखों वाली औरतें होंगी, ऐसी नाजुक जैसे अंडे के छिलके के नीचे छुपी हुई झिल्ली। सुबहानअल्लाह,
जन्नत की नेमतें अल्लाह ये नज़ारे हमारी आँखों में समा जाएं, अल्लाह ये नज़ारे हमारे दिलों में बस रच जाएं। अल्लाह सुभाना ताला हमें यकीन और ईमान और हिर्स अता फरमा दे इन चीज़ों का। और आप ये देखें, ये जो तस्करा किया जा रहा है ये किसी हूर का नहीं, ये जन्नत की खातून का किया जा रहा है। अल्लाह हमें इन में बना देना। अल्लाह हम सब कुरान पढ़ने पढ़ाने वालियों को ऐसे अमल की तौफीक अता फरमा कि अल्लाह हमें इन ख़वातीन जन्नत की सफ़ में शामिल फरमा देना। कैसी होंगी जन्नत की ख़वातीन? हाँ, बाहया होंगी, निगाहें बचाने वाली होंगी, बाहया होंगी, शर्मीली होंगी और निगाहें झुकाने वाली होंगी। और कितनी खूबसूरत, आप देखें कि जन्नत की खातून की स्किन की जो मिसाल दी जा रही है ना, कितनी खूबसूरत सी मिसाल है कि अंडे के छिलके के अंदर की झिल्ली। हमने तो बसा औकात अल्लाह की ऐसी चीज़ें देखी भी नहीं जिसकी तशबीह अल्लाह दे देता है। आज आपने क्या करना है कि आपने अपने किचन में जाना है और अंडे के छिलके को खोल के ना वो सफ़ेदी निकाल के देखनी है, वो सफ़ेद सी झिल्ली कैसी होती है। हाँ, ये बिल्कुल सफ़ेद और इतनी खूबसूरत सफ़ेद होती है कि ना इसमें जर्दी होती है ना इसमें पिलाहट होती है, करेक्ट वाइट। ऐसी खूबसूरत फेयरनेस तो दुनिया में शायद नज़र ही नहीं आती। और फिर बिल्कुल सॉफ्ट, बहुत स्मूथ एंड सपल और टोटली स्पॉटलेस, बेदाग। इसके ऊपर किसी किस्म का कोई दाग नहीं होता, कोई धब्बा नहीं होता, कोई झुरी नहीं होती, कोई रिंकलिंग नहीं होती। ऐसे सॉफ्ट, स्मूथ, सपल और स्ट्रेच्ड और खिंची हुई और बारीक। आपको पता है कि जिल्द की जो बहुत ही हुसन की अलामत है वो बारीक होना, जिसके नीचे से उसकी वेंस भी झलक रही हों, तो ये वो हुसन होगा। और फिर हदीस ये भी तो बताती है कि जन्नत की खातून कितनी हसीन होगी कि अगर वो जन्नत से दुनिया में एक दफ़ा झांक भी ले ना सिर्फ, तो मशरिक से लेके मगरिब तक रोशनी हो जाएगी। ये वो जन्नत की खातून होगी जो इतनी हसीन होगी, इसने शायद दुनिया की ज़िंदगी में अपने अल्लाह के दिए हुए हुसन को रब पसंद तरीके से, रब की हदूद से बचा बचा के, छुपा छुपा के रखा था। ये महफिलों के अंदर दुल्हन और माशरे की दुल्हन नहीं, अपने शोहर की दुल्हन और अपने घर की जीनत और चिराग बन के ज़िंदगी गुजारती थी। अल्लाह हम सब के ईमान, हम सब की इज़्ज़तों, इस्मतों और आबरुओं की हिफाजत फरमा। फिर वो एक दूसरे की तरफ, कौन ये जन्नती जो है ना, ये सारे जिनको ये सब कुछ मिलेगा, ये एक दूसरे की तरफ मुतवज्जे होके हालात पूछेंगे। यानी पीछे के जो दुनिया के हालात हैं ना, वो जैसे हम फैमिली टाइम पे अपने बचपन की डिस्कशंस करते हैं, तो ये भी अपने दुनिया के हालात पूछेंगे। इन में से जन्नतियों में से एक कहेगा, दुनिया में मेरा एक हमनशीन था, यानी मेरा दुनिया में एक दोस्त था। वो क्या करता था? वो मुझसे कहा करता था, क्या तुम भी तस्दीक करने वालों में से हो गए? हाँ, कि जब मैंने इस्लाम को पढ़ा, दीन को पढ़ा, कलमा पढ़ा, मैंने अल्लाह को मान के अल्लाह की मानने लगा, तो मेरा वो साथी जो है वो मुझे कहता था, लो तुमने भी मान लिए। जैसे आज वो पीयर प्रेशर में बहुत सी सहेलियाँ कहती, हो अब तुम भी पर्दा करने लग पड़ी हो, अब तुम्हारी भी बात मारी गई है, लो अब तुम भी फनाटिक बन गई हो। तो वो जन्नती कहेगा कि मेरा एक साथी था, वो मुझसे कहा करता था, क्या तुम भी तस्दीक करने वालों में से हो? क्या वाकई हम मर चुके होंगे, मट्टी हो जाएंगे, हड्डियों का पिंजर बन के रह जाएंगे, तो हमें सजा जजा दी जाएगी? अभी जन्नती कहेगा, अब क्या आप लोग देखना चाहते हैं कि वो साहिब अब कहाँ है? यानी जिसको खुद तो आखिरत का कोई तसव्वुर ही नहीं था और मेरे ईमान लाने की भी वो तनकीद और नुक्ता चीनी और मजाक उड़ाता था, मेरे उस दोस्त को देखना चाहते हो? ये कह के जू ही वो झुकेगा तो जहन्नुम की गहराई में उसे देख लेगा और उसे खिताब करके कहेगा, खुदा की कसम तू तो मुझे तबाही कर देने वाला था, मेरे रब का फजल शामिल हाल ना होता तो आज मैं भी उन लोगों में से होता जो पकड़े हुए आए हैं। अच्छा, तो अब हम मरने वाले नहीं हैं? कि मतलब तुम जो ज़िंदगी में शक करते थे, बताओ अब मरने वाले नहीं हैं? मौत जो हमें आनी थी वो तो बस पहले आ चुकी, अब हमें कोई अजाब नहीं होना। आयत क्या समझा रही है? दोस्ती के पैमानों को भी दुरुस्त रखना ज़रूरी है। अपनी दोस्ती, अपनी महफिलें, अपनी सोबतें, मैं, आप, हम, हमारी औलादें, हमारे प्यारे कहाँ दोस्तियाँ कर रहे हैं, कहाँ याराने निभा रहे हैं, किन महफिलों और सोबतों में जा रहे हैं, उसको देखना और उसका मुहासबा और इसलाह करना भी ज़रूरी है। ये दोस्त भी जहन्नुम में ले जाएंगे।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मरु अला दीनी खलीलिही, इंसान अपने दोस्त के दीन पर होता है। और बिल्कुल सही है, इंसान दोस्ती के दीन पर होता है। वो कहते हैं ना, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। जिस माहौल में, जिस सोबत में, जिस एनवायरनमेंट में, जिन यारानों में घूमेंगे फिरेंगे, वहां से सीखेंगे दिली दोस्ती। इसीलिए दिली दोस्ती, वलायत, गहरी खुबी हुई मोहब्बत और कॉपी और आइडियलाइज करना और मशवरे लेना और राजो न्याज करना और किसी से गाइडेंस लेना, ऐसा दोस्त नहीं बनाया जाएगा जो मुसलमान नहीं है। ना काफिरों को, ना फासिकों को, ना फाजरों को, ना यहूदियों को, ना ईसाइयों को, किसी को नहीं बनाया जाएगा। सिर्फ अहले ईमान के साथ वलायत और दोस्ती की जाएगी, क्योंकि अलमरु अला दीनी खलील ही, इंसान अपने दीन, अपने खलील के दिली दोस्त के दीन पर होता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना वो बहुत ही प्यारी सी मिसाल दी, आपने फरमाया अच्छे दोस्त की मिसाल कस्तूरी। कस्तूरी एक बहुत ही अच्छी और उम्दा और महंगी सी खुशबू होती है। अच्छे दोस्त की मिसाल कस्तूरी बेचने वाली किसी है, तुम अगर उसके पास बैठोगे या तो वो तुम्हें कोई खुशबू दे देगा, और अगर खुशबू नहीं भी देगा तो तुम खुशबू समेटोगे ज़रूर। और फिर बुरे दोस्त की भट्टी झोंकने वाले किसी है, अगर तुम उसके पास बैठोगे तो या तो उसकी भट्टी में से कोई अंगारा, कोई चिंगारी तुम्हारे दामन या लिबास को जला देगी, और अगर ऐसा नहीं भी होगा तो कम से कम धुआं तो ज़रूर फांकोगे। तो ये वो सोहबत है, ये वो माहौल है जिसकी इस्लाह करनी अपने और अपनी औलादों के लिए ज़रूरी है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का बहुत ही प्यारा सा वो कौल है कि दोस्ती उससे करो जिसे देख के खुदा याद आ जाए। दोस्ती उससे करो जिसे देख के खुदा याद आए। तुम उसकी बात सुनो तो तुम्हारा ईमान बढ़ जाए, तुम उसका अमल देखो तो तुम्हारी इबादत में हुस्न पैदा हो जाए। अपने अपने इर्द गिर्द अपनी दोस्ती के पैमाने देख लीजिए। अल्लाह सुबहाना ताला हमें दोस्ती सही कुरान और हदीस के पैमानों और वलायत ऐसों से करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह वालों से जिनको देख के हमें अल्लाह, जिनकी बातें सुन के हमारा ईमान बढ़े और जिनके अमल देख के हमारी इबादतों में हुसन पैदा हो, अल्लाह हमें और हमारी औलादों को ऐसे दोस्त और ऐसी सोबतें अता फरमा दे। अब फिर ये भी याद रखिएगा, कुरान और हदीस तो हमें ये भी सिखाते हैं ना कि दुनिया में जो मोहब्बत करनी है और दुनिया में जो दोस्ती करनी है वो खालिसतन अल्लाह की मोहब्बत की खातिर करनी है। अल्लाह की मोहब्बत की खातिर मोहब्बत, और अल्लाह की मोहब्बत की खातिर जो है वो आपस में दुश्मनी और नाराज़गी। वो बुखारी की हदीस है ना, मन अहब्बा लिल्लाह व अबगज़ा लिल्लाह व आता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़क़द इस्तक़मल ईमान, कि जो अल्लाह की खातिर मोहब्बत करता है, अल्लाह की खातिर बुग़्ज़ रखता है, अल्लाह की खातिर देता है और अल्लाह की खातिर रोक लेता है, वो अपना ईमान पूरा करता है। तो मोहब्बत का पैमाना भी ईमान की तकमील या ईमान को घटाने का जरिया बनती है। मोहब्बत और दोस्ती और वलायत अल्लाह की मोहब्बत की खातिर होगी। और जब दोस्तियां, जब याराने अल्लाह की मोहब्बत की खातिर होती हैं तो कितने प्यारे प्यारे वादे मौजूद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मोमिन जब दूसरे मोमिन की अयादत के लिए जाता है तो आसमान पर फरिश्ते उसके लिए बख्शिश और रहमत की दुआएं करते हैं। एक मोमिन जब दूसरे मोमिन की मुलाकात के लिए जाता है, ये किसकी मोहब्बत में, अल्लाह की मोहब्बत में एक दूसरे से मिल रहे हैं ना, तो एक मोमिन जब दूसरे मोमिन की मुलाकात के लिए जाता है तो उसको हर कदम पर 10 नेकियां, 10 गुनाहों की बख्शिश, 10 रहमतें और 10 बरकतें दे दी जाती हैं। और हदीस में ये भी वादा है कि जब मोमिन आपस में बैठने के बाद जुदा होते हैं तो इनके उठने से पहले इनके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। हदीस ये भी बताती है कि एक मोमिन का हाथ जब तक दूसरे मोमिन के हाथ में रहता है उसके गुनाह झड़ते रहते हैं। ये अल्लाह की खातिर मोहब्बत है। और फिर वो हदीस मौत के बाद मैदान हशर के अल्फाज आते हैं ना कि वो 7 खुशनसीब लोग जो अल्लाह के अर्श के साए में होंगे। अच्छा, ये फहरिस्त पूरी कर लीजिए। 7 खुशनसीब लोग, बुखारी की सही हदीस है, 7 खुशनसीब लोग जो अल्लाह के अर्श के साए में होंगे। सबसे पहले आदिल हुक्मरान, जहाँ जहाँ हुकूमतों का दायरा मिला है वहाँ पे वो अदल करता है, इंसाफ करता है, जुल्म ज़्यादती नाइंसाफ़ी नहीं करता। जवानी में इबादत करने वाला, वो जिसका दिल मस्जिद से जुड़ा है, वो नौजवान जिसको एक खूबसूरत मालदार औरत बदकारी की दावत देती है और वो कहता है मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर लगता है, वो जो सदका ऐसे देता है कि दाएँ हाथ से दे तो बाएँ हाथ को खबर नहीं होती, यानी रियाद दिखावा कुछ नहीं करता, वो जो अल्लाह की खातिर मिलते हैं और वो दो जो अल्लाह की खातिर एक दूसरे से जुदा होते हैं। और सातवां कौन, वो शख्स
जो तन्हाई में अल्लाह को याद करता है और खौफे खुदा से उसके आंसू बह निकलते हैं। तो लिहाजा अल्लाह की खातिर मिलने और अल्लाह की खातिर जुदा होने वाले लोग ये अर्शे इलाही के साए में जगह पाएंगे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन मैदान हशर में जब लोग जमा होंगे तो एक मनादी, मनादी होता है ऐलान करने वाला, एक मनादी ऐलान करेगा कि आज कहाँ हैं वो लोग, आज कहाँ हैं वो लोग जो अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर वो लोग उठेंगे और अपना रास्ता जन्नत में पकड़ेंगे, कोई आप बिला हिसाब जन्नत में दाखिल होंगे। और वो हदीस तो बहुत ही प्यारी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन अल्लाह सुबहाना ताला के अर्श के दानी जानिब, अल्लाह सुबहाना ताला के अर्श के दाईं जानिब कुछ ऊंचे ऊंचे नूरानी मिंबर होंगे, उन पर कुछ लोग बैठे होंगे जिन पर अंबिया, सालहीन और शहदा भी रश करेंगे। ये कौन से लोग होंगे? जो खालिसतन अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, अल्लाह से अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और मोमिनों की मोहब्बत मांगा करें। अल्लाहुमा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका व अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बका। यकीनन यही अज़ीमुश्शान कामयाबी है। ऐसी ही कामयाबी के लिए अमल करने वालों को अमल करना चाहिए। बोलो, ये ज़ियाफ़त यानी ये जो जन्नत की मेहमान नवाजी है, ये अच्छी है या ज़कूम का दरख्त? हमने उस दरख्त को ज़ालिमों के लिए फितना बनाया है। वो एक दरख्त है जो जहन्नुम की तह से निकलता है। जो दरख्त जिसकी जड़ें जहन्नुम की तह में है, वो कितना गर्म और कितनी हरारत होगी। उसके शगुफे ऐसे हैं जैसे शैतानों के सर। जहन्नम के लोग उसे खाएंगे, अस्तग़फिरुल्लाह, और पेट भरेंगे, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ज़कूम के दरख्त का जो जहर है वो इतना जहरीला होगा कि इसका एक कतरा सारी इंसानियत को हलाक करने के लिए काफ़ी होगा। और अल्लाह कुरान में बताता है कि जब वो खाएंगे तो वो उनके पेट में जोश मारेगा, और जोश मारेगा हरारत की वजह से, वो पानी मांगेंगे तो फिर क्या होगा? फिर उस पर पीने के लिए अस्तग़फिरुल्लाह, उनको खौलता हुआ पानी, हमीमिन, खौलता हुआ पानी, रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम। और उनकी वापसी फिर आतिश दोज़ख की तरफ होगी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। ये वो लोग हैं, ये शजरे ज़कूम को खाना, खौलता हुआ पानी पीना और फिर जहन्नम की तरफ आग में फिर खाँक के जाना, ये करते क्या थे? What were they up to? दुनिया में क्या करते थे, क्या रवैया था? अल्लाह बता रहे, ये वो लोग थे जिन्होंने अपने बाप दादा को गुमराह पाया था और उन्हीं के नक्शे कदम पर दौड़ते चले जा रहे थे। हालांकि इनसे पहले बहुत लोग गुमराह हो चुके थे और उन्हें हमने तंबीह करने वाले रसूल भी भेजे थे। अब देख लो तंबीह किए जाने वालों का अंजाम क्या हुआ। इस बंदनदामी से सिर्फ वही बंदे बच सकेंगे जिन्हें तूने अपने लिए खालिस कर लिया। ये अंजाम इतना हैबतनाक के ज़कूम का दरख्त, उसके ऊपर खौलता हुआ पानी और फिर जहन्नम की आग में धकेले जाना, बाप दादा की आबाओ अजदाद की अंधी पैरवी, ये भेड़ चाल है। बगैर सोचे समझे कुरान हदीस समझने, मानने, जानने, सुनने के बाद अपने बाप और दादा की अंधी पैरवी करते जाना। अल्लाह कुरान में फरमाता ना, क्या तुम उनकी पैरवी करते ही जाओगे अगर वो कुछ भी ना जानते हो? आज हमारे माशरे में ये चीज़ें कितनी आम हैं। दीन के मामले में आपने लोगों से सुने होंगे ऐसे जुमले, नहीं जी हमारे यहाँ तो हमारे बड़ों के मुताबिक वही तरीका राइज है, हमारे रिश्ते तो हम तो अपनी बरादरी से बाहर, हम तो अपनी ज़ात से बाहर हम रिश्ते नहीं करते। हमारे माशरे में तो हमारे बड़ों से ये बात चली आ रही है, हम तो बेटियों को विरासत नहीं देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, एक शख्स सारी ज़िंदगी जन्नतियों के से अमल करता है और अपना खात्मा वरासत के अहकामात में कमी करके अपना खात्मा जहन्नमियों के अमल पर कर देता है। तो आप देख लीजिए, अब वरासत के अहकामात की कमी नहीं जी हमारे माशरे में, हमारी बरादरी में हमारे बड़े तो कभी बेटियों को देते ही नहीं थे, हम तो नहीं देंगे बेटियों को, हमारे रिश्ते तो होंगे ही बाहर, हम तो बाहर करते ही नहीं। फिर बस औकात जो है, नहीं हमारे दादा तो हमेशा ही वो देगे देते थे, हम भी देंगे, हमारी दादी तो हमेशा कूंडे करती थी, हम भी करेंगे। तो ये वो सारे की सारी बाप दादा की अंधी पैरवी, उसका ये अंजाम बताया जा रहा है और ये घनौनी सज़ा बताई जा रही।
और आगे चलने से पहले मैं तो आपसे अगर बात करूं कि मुझे बताएं कि इन दीन के मामलों में और रसूमात के मामलों में जब बाप दादा की और एंसेस्टर्स की अंधी पैरवी की जाती है, तो मुझे बताएं क्या दुनिया के मामले में भी हम उनकी पैरवी करते हैं? क्या आज हम वो सब कुछ खाते हैं जो हमारी दादियां नानियां खाती थीं? क्या आज हमारे लिबास, हमारे हेयर स्टाइल्स, हमारे मेकअप, हमारे जेवरात वही हैं जो हमारी नानियों दादियों के थे? आज तो सास के जेवरात जो हैं जब बहू को मिलते हैं तो वो पटक के फेंक देती है, 1950 का पुराना सेट मेरे बत्थे मार दिया। क्या हमारा ये सब कुछ वही है? हमारी गाड़ियां, आज के ड्रामे, आज की फिल्में, आज की मौसीकी, आज का सारा कुछ, क्या घरों का स्टाइल, हमारे अटायर्स, इज इट ऑल व्हाट हमारे ग्रेट ग्रैंडफादर्स या हमारे पेरेंट्स की थी? नहीं, दुनिया कहाँ की कहाँ पहुँच गई, तरक्कियाँ कहीं की कहीं पहुँच गई। उसको हम ओल्ड फैशन कहते हैं, ऑब्सलीट कहते हैं, हम उनको आउटडेटेड कहते हैं और उसको रद्द कर देते हैं। और जहाँ अकायद की, ईमानियात की, इबादात की बात आए, वहाँ पे अबाओ अजदाद की अंधी पैरवी। ये जिद है, ये ढिटाई है, ये ऑब्स्टिनेसी है, ये स्टबननेस है, ये जहालत है और ये अनानियत है। अल्लाह हमें से बचने की तौफीक अता फरमाए। हमको इससे पहले नू ने पुकारा था और देखो हम कैसे अच्छा जवाब देने वाले हैं। उसको और उसके घर वालों को कर्ब अजीम से बचा लिया और उसकी नस्ल को बाकी रखा और बाद की नस्लों में उसकी तारीफ और तौसीफ छोड़ दी। सलाम है नू पर तमाम दुनिया वालों में। हम नेकी करने वालों को ऐसी ही जजा देते हैं। दर हकीकत वो हमारे मोमिन बंदों में से था, फिर दूसरे गुरु को हमने गर्क कर दिया। नू ही के तरीके पर चलने वाले इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। जब वो अपने रब के हजूर कल्ब सलीम लेकर आया तो वो उसके बाप दादा, उसने अपने बाप और अपनी कौम से कहा, ये क्या चीज़ें हैं? आपको पता है ना, पूरी की पूरी कौम जो है वो बुत परस्ती में गर्क थी, ननार देवता, शिमास देवता, ये क्या चीज़ें हैं जिनकी तुम इबादत कर रहे हो? क्या अल्लाह को छोड़कर झूठ खड़े हुए माबूद चाहते हो? आखिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में तुम्हारा क्या गुमान है? फिर उसने तारों पर निगाह डाली और कहा, मेरी तबीयत ख़राब है। चुनाचे वो लोग उसे छोड़ कर चले गए। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक तौरिया था। तौरिया असल में उस बात को कहते हैं जो हकीकत में तो झूठ नहीं होती, बाय वर्ड ऑफ माउथ जो अल्फाज बोले जाते हैं वो तो झूठे और गलत नहीं होते, लेकिन कुछ ऐसे अंदाज में, कुछ ऐसे लबो लहजे में, कोई बॉडी मूवमेंट्स में, कोई ऐसे इस सिनेरियो में कहे जाते हैं कि वो तासुर झूठ का दे देते हैं और समझने वाला उनको कुछ झूठ की शक्ल में समझ लेता है, हालांकि कहने वाले के वर्ड्स एज फार एज द जुमला इज कंसर्न वो झूठा नहीं होता। ऐसे झूठ को तौरिया कहा जाता है। असल में हुआ ये कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह सुभाना ताला ने तौहीद की पहचान दे दी, वो सूरज चांद सितारे देखने के बाद, तो फिर ये तौहीद परस्त हो गए और बुतों से बेजार हो गए। अब कौम का एक कौमी त्यौहार था और कौमी त्यौहारों पर वो अपनी बस्ती से बाहर मेलों ठेलों पे चले जाते थे और अपने बुतों के सामने कुछ खाने की चीज़ें मंदिरों में रख जाते थे। जाने से पहले ये हज़रत इब्राहिम ने अपनी नबूवत का ऐलान और तौहीद का ऐलान नहीं किया था। जाने से पहले ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दावत देकर अपने साथ उस मेले में ले जाने के लिए आए। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन मेलों ठेलों में बुत परस्ती, शिर्क, बेहयाई और हर गलत काम होता था, सलीम फितरत थे, तौहीद परस्त थे, उससे बेजार थे। इनकार खुल्लम खुल्ला तो नहीं किया, लेकिन सितारों की तरफ देखकर कहा, मेरी तबीयत ख़राब है। जुमला गलत नहीं था, लेकिन सितारों की तरफ देखना असल में ये तासुर दिया कि जैसे तुम सितारों को देखकर अपनी मुस्तकबिल और अपनी नहूसत और अपनी नेक और बदशगुनी के मामले लेते हो, मुझे सितारे गोया ये समझा रहे हैं कि मेरा जाना दुरुस्त नहीं है। हालांकि ये अल्फाज नहीं थे, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज ने एक गलत तासुर दे दिया। इस तौरिया की वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन नफसी नफसी पुकार रहे होंगे, सिफारिश और शिफात का इनकार करेंगे। अल्लाह हमें झूठ से बचने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ये जो खुले आम आराम सहूलत के साथ बड़ी हल्की चीज़ समझ के झूठ आसानी से बोल लिए जाते हैं, अल्लाह हमें इस मुनाफिकाना सिप से बचा। चुनाचे वो लोग उसे छोड़कर चले गए। उनके पीछे वो चुपके से उनके माबूदों के मंदिर में घुस गया और बोले, आप खाते क्यों नहीं हैं? क्या हो गया है? आप बोलते भी नहीं हैं। इसके बाद वो उन पर पिल पड़ा, सीधे हाथ से खूब खूब ज़रबें लगाई। वापस आकर वो लोग भागे भागे उसके पास आए। उसने कहा, क्या तुम अपनी
तराशे हुए चीज़ों को पूछते हो, हालांकि अल्लाह ही ने तुम्हें पैदा किया और उन चीज़ों को भी जिन्हें तुम बनाते हो। उन्होंने आपस में कहा, इसके लिए आग का अलाव तैयार कर दो और दहकती हुई आग के ढेर में फेंक दो। हम ये वाकया पीछे पड़ चुके हैं। उन्होंने उसके खिलाफ एक कार्रवाई करनी चाहिए, मगर हमने उनको नीचा दिखा दिया। कैसा था हज़रत इब्राहिम, तो बेकतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, और उधर अल्लाह ने क्या किया, या नारकूनी बरदन वस्सलामन अल इब्राहिम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपने रब की तरफ जाता हूँ। हज़रत इब्राहिम का रवैया क्या है, अल्लाह पर तवक्कुल है, और पीछे रवैया क्या है, अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। गोया तौहीद पर जम रहे हैं, शिर्क से बेजार हैं, वे बांगे दहन शिर्क की नफ़ी और तौहीद का गलगला बुलंद कर रहे हैं और अल्लाह पर तवक्कुल कर रहे हैं। अल्लाह बंदे के गुमान से बढ़ के करता है। इन्होंने क्या कहा, मैं अपने रब की तरफ जाता हूँ, मुझे वो मेरी रहनुमाई करेगा। ए परवरदिगार, मुझे बेटा अता कर जो सालेहों में हो। बेटे की ख्वाहिश अम्बिया की भी ख्वाहिश है, औलाद के कसूल की दुआ सूरह सवाफात की आयत नंबर 100 इसको भी शामिल कर लीजिए। इंशाल्लाह सूरह आल इमरान की आयत 38 में हज़रत ज़करिया की दुआ भी है। इस दुआ के जवाब में हमने उसे एक हलीम और बुर्दबार लड़के की खुशखबरी दी। ये कौन थे, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, बुढ़ापे की औलाद हैं। बड़ी दुआओं और हाजतों के साथ बेटा लिया और फिर इसी बेटे को कहा, अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान करके वादी गैर जी जरा में एक खजूरों का थैला मशकीज़ा देकर छोड़ आए थे, वो तो अल्लाह ने हिफाजत की और अल्लाह ने वसाइल और असबाब निकाले। अब वो सारे डिफ़िकल्ट सिचुएशन में से जब सैक्रिफाइस में से हज़रत इस्माईल ज़बीउल्लाह बच के निकल आए, वो लड़का जब उनके साथ दौड़ धूप करने की उम्र को पहुंच गया, तो एक रोज़ इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्यों कहा, क्योंकि ख्वाब में ज़िबा करते हुए दिखाए गए थे। नबी का ख्वाब जो है वो वही होती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, बेटा मैंने तो ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, अब तू बता तेरा क्या ख्याल है। हज़रत इस्माईल का जवाब सुनिएगा, उसने कहा, अब्बा जान आपको जो हुक्म दिया जा रहा है उसे कर डालिए, आप इंशाल्लाह मुझे साबरों में पाएंगे। क्या अंदाज है बेटे का, अल्लाह के फरमा बरदार, अल्लाह के रसूल के फरमा बरदार और वालिद के फरमा बरदार। ये इतनी फरमा बरदारी, ये इतनी ओबीडियंस, हर सता की अतात, ये किसने तरबियत की थी। एक तो वही बात, लाइक फादर लाइक सन, ये असरात हैं वालिद की अतात और फरमा बरदारी के। लेकिन वो जो कहा ना, सिखाए किसने इस्माईल को आदाब फर्जंदी, ये मकतब की करामात थी या फैज़ान नज़र था। ये हाजरा साबरा शाकरा माँ की तरबियत थी, और माँ की तरबियत में देख लीजिए औरत की ताकत को महसूस कीजिएगा। ये सिंगल पेरेंट रेजिंग की मिसाल है। हज़रत हाजरा तन तनहा उस सहरा में, ना शौहर है ना बाप है ना भाई है, सिंगल पेरेंट रेजिंग की मिसाल है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालदा की तरबियत, आज माएँ बड़े आराम से कह देती हैं, मैं अपने बेटे को नमाज कैसे पढ़ाऊँ, उसके सामने उसका बाप कभी नमाज ही नहीं पढ़ता, मैं अपने बेटों को जुमे के लिए कैसे भेजूँ, मेरा मियाँ कभी जुमे पे ही नहीं गया। अगर हाजरा रजी अल्लाह होता, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम अकेली तन तनहा सिंगल हैंडेडली अपने बेटे की इतनी खूबसूरत तरबियत कर सकती थी, तो माओं की ताकत और कुव्वत को सलाम कर लीजिए और अपना लीजिए, अपनी इन ताकतों को महसूस कर लीजिए। अल्लाह हमारी मदद फरमाए। और फिर दूसरी बात ये भी देख लीजिएगा कि माँ ने तन तनहा उस डेजर्ट में अकेले बेटे की जो तरबियत की, यहाँ बाप के खिलाफ नहीं किया। आज माएँ कैसे लॉबीज बनाती हैं, धड़े बनाती हैं, बच्चों को अपनी पार्टी बना लेती हैं, बाप के मुखालिफ कर देती हैं। ये माँ अगर कोई इनकी जगह होती तो बड़ी आसानी से सारी ज़िंदगी बेटे को ये कह के बाप के खिलाफ वरगला सकती थी, तुम्हारा बाप तो मुझे जवानी में तुम्हें बचपन में छोड़ के चला गया था, हमें ना धेला ना कौड़ी ना पैसे कुछ नहीं दिए थे, मैंने पापड़ बेल के तुम्हारे लिए ये सारा किया। बाप से हॉस्टिलिटी, बाप के खिलाफ नेगेशन, बाप के खिलाफ एक लॉबी मेकिंग, ये साबर माओ का रवैया नहीं है, ये अतात गुजार माओ का शेवा नहीं है, ये राइया माँ का अंदाज नहीं है। तरबियत हुई, कितना फरमा बरदार बेटा। फरमाते हैं, आप इंशाल्लाह मुझे साबरों में पाएंगे।
आखिरकार उन दोनों ने सरे तस्लीम खम कर दिया और इब्राहिम ने बेटे को माथे के बल गिरा दिया। माथे के बल क्यों गिराया था? ताकि बेटे का मुंह नीचे होगा तो मुझे शक्ल नज़र नहीं आएगी और शक्ल पर, चेहरे पर वो जो तकलीफ़ के असरात हैं वो भी मैं नहीं देखूँगा। और दूसरा, बेटा जान दे तो सजदे की हालत में जान दे। और फिर हमने निदा लगाई, अल्लाह आजमाता है ना, आजमाता है, वहाँ तक पहुँचाता तो नहीं, अल्लाह ने तो आजमाना ही था। हमने निदा दी, इब्राहिम तूने तो ख्वाब सच्चाई कर दिखाया, हम नेकी करने वालों को ऐसी जजा देते हैं, यकीनन ये खुली आजमाइश थी। और हमने एक बड़ी कुर्बानी फिदिये में देकर उस बच्चे को छुड़ा लिया। हज़रत जिब्राइल के हुक्म से वो हज़रत इस्माइल की जगह एक मेंढा जो है वो रख दिया गया था और उसको ज़िबा किया गया था, और उसकी तारीफ और तौसीफ हमेशा के लिए बाद की नस्लों में छोड़ दी। ये कुर्बानी का हुक्म है। अल्लाह सुबहाना ताला को हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अतात, उनकी बंदगी, उनका सबर, उनका शुक्र, उनकी अतात इतनी पसंद आई थी खलीलुल्लाह और ज़बीहुल्लाह की ये कुर्बानी कि क़यामत तक अल्लाह सुबहाना ताला ने हुक्म दे दिया, किसी मर्द का, किसी औरत का, अमीर का, गरीब का, हाकिम का, गुलाम का, किसी का हज हज नहीं होगा जब तक वहाँ पे कुर्बानी नहीं हो जाए। जब तक सुन्नत इब्राहिमी को ताज़ा नहीं कर लोगे तब तक तुम्हारा हज हज नहीं होगा। मनासिक हज में बना दी गई, पूरे आलम इस्लाम को ईद-उज़-ज़ुहा के मौके पर इस कुर्बानी की तजदीद का हुक्म दे दिया गया। पीछे हम बात कर चुके हैं, लेकिन ये कुर्बानी जब जानवरों की कुर्बानी की जाती है तो असल में कुर्बानी किसकी है? अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानियां देना। जब जानवरों के गले पे छुरी चलाई जाती है तो अपनी तमन्नाओं, अपनी आरजुओं, अपनी महबूब चीज़ों के ऊपर छुरी चलाने का अल्लाह की रज़ा की तरबियत है। और फिर ये अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह की अतात करने के लिए, अल्लाह की नाराज़गी से बचने के लिए अपनी महबूब, अपनी दिल पसंद, अपनी टॉप ऑफ द लाइन चीज़ें, चाहे वो औकात हैं, चाहे वो सलाहियतें हैं, चाहे वो माल हैं, चाहे वो अपनी महबूब से महबूब चीज़ें, उनको अल्लाह के लिए कुर्बान करने की तरबियतें। अल्लाह ये कुर्बानियाँ हमारी तरबियत और तज़किया का ज़रिया बन जाए। सलाम ओ इब्राहिम पर, हम नेकी करने वालों को ऐसी ही जजा देते हैं, यकीनन वो हमारे मोमिन बंदों में से था। हमने उसे इसहाक की खुशखबरी दी, एक नबी सवालहीन में से, और उसे इसहाक को बरकतें दे दी। अब उन दोनों की जुरियत में से कोई मोहसिन है और कोई अपने नफ्स पर सरी जुल्म करने वाला है। अल्लाह हमें जुल्म से बचा लेना। और हमने मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर एहसान किया और उनको और उनकी कौम को कर्बे अजीम से बचा लिया, उन्हें नुसरत बख्शी जिसकी वजह से वही गालिब रहे, उनको नहायत वाज़ह किताब बता की, उन्हें राह रास्त दिखाई और बाद की नस्लों में उनका जिक्र खैर बाकी रखा। सलाम है मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर, हम नेकी करने वालों को ऐसे ही जजा देते हैं, दर हकीकत वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। और इलियास, इलियास भी यकीनन मुरसलीन में से था। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का वाक़िया कुरान में सूरा अनाम में और सूरा साफ़ात में दो दफ़ा आया है, इसके अलावा और कहीं इनका तज़किरा नहीं आया। हज़रत इलियास का जो इलाका है वो जिलाद का इलाका और फ़लस्तीन का इलाका है, और इनका पीरियड अगर आप देखें तो तकरीबन 875 से लेके 850 कबल मसीह हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का ज़माना है। अगर हम मुख्तसरन इनसे पहले की तारीख़ देखें तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद फ़लस्तीन की हुकूमत और फरमा रवाई उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिली, क्योंकि जानशीनी वैसे नहीं थी, क्योंकि वो नबी थे इसलिए हुकूमत मुंतकिल हुई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में उनकी रियासत पहले से भी ज़्यादा वसी हो गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का बेटा रुझाम एक नाअहल जानशीन था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की रुदाद यहाँ पर आएगी भी इंशाल्लाह सूरह स्वाद में, लेकिन ये नाअहल जानशीन था, इसलिए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद फलस्तीन की रियासत दो टुकड़ों में, जनूबी और शुमाली रियासत में तकसीम हो गई। जनूबी रियासत तो वो थी जिसमें बैतुल मक़दस था, इसके ऊपर तो बैतुल बनी इसराइल ही का कब्जा रहा, लेकिन शुमाली रियासत जो टूटने से बनी, फलस्तीन की जो शुमाली रियासत बनी, इसमें एक हुक्मरान जिसका नाम अख्यब बनाया जाता है, वो अख्यब इसका हुक्मरान हो गया। अख्यब का कुछ मिलान और झुकाव मुशरिक जो थे उनकी तरफ था। उसने अपने एक हमसाया कौम के मुशरिक बादशाह की बेटी इज़बेल के साथ शादी कर ली। अब ये शहजादी इज़बेल जब अख्यब के
वापस उसके महल में आई शादी के बाद, तो वो सिर्फ शहजादी नहीं अपना मुशरिक दीन भी लेकर आई और अपने शिरकिया दीन के साथ अपने बाल का बुत भी लेकर आ गई। इस इज़ेबेल ने अब जो अख़ियब की बिल्कुल आंखों का तारा और उसकी महबूबा थी, उस महबूबा की मोहब्बत और इश्क में आकर अपनी बीवी के उसने एक बहुत बड़ा सा महल के अंदर बाल का बुत बना दिया। और शहजादी इज़ेबेल, मलका इज़ेबेल के कहने पर वो अपनी रियासत के लोगों को, जिसमें कुछ बनी इसराइल के मूसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार भी थे, उनको इसकी बुत परस्ती और शिर्क पर मजबूर करने लगा। अब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम इस बादशाह और मलका को इस बुत परस्ती और शिर्क से रोकते भी रहे और इसकी तरवीज पर जबर करने से भी मना करते रहे, लेकिन ना बादशाह मना हुआ ना कौम मना हुई। अल्लाह के हुक्म से छोटा अजाब आया और बारिशें रोक दी गई। हमें पता चलता है कि बारिश का एक कतरा भी नहीं बरसता था, यहां तक कि रात को जो ड्यू आती है और ओस वगैरह आती है वो भी कतरे टपकने बंद हो गए। फिर बादशाह अख़ियब ने हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम से ये दरख्वास्त की कि आप अपने रब को पुकारें कि हमारी बारिशें हमें वापस लौटा दे। खुश्क साली और कहत साली मुसल्लत होने वाली थी। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने अख़ियब से ये कहा कि ये मैं सिर्फ और सिर्फ तब करूँगा अगर पूरे मजमे के सामने मेरा और बाल के पुजारियों की कुर्बानी का मुकाबला कर दो। गोया हज़रत इलियास के कहने पर अख़ियब ने सारे को तकरीबन 750 या 850 बाल के पुजारी जमा किए। इन तमाम बाल के पुजारियों ने कुर्बानियाँ दीं और हज़रत इलियास ने भी कुर्बानी दी। बनी इसराइल की जो शरीयत के अंदर तरीका था, गैब से आ गई और हज़रत इलियास की कुर्बानी को खा गई और पुजारियों की सारी कुर्बानियां पड़ी की पड़ी रह गई। फिर हज़रत इलियास ने हुक्म दिया कि अब तुम इन सारे बाल के पुजारियों को कत्ल कर दो। 850 बाल के पुजारियों को हलाक किया गया, तलवारों से उनकी गर्दनें काटी गई। उस वक्त तो ये काम हो गया, लेकिन जो मलका इज़ेबेल थी, उस दिन से वो हज़रत इलियास की अदावत में जम गई और उसने अपने बादशाह के कान भरने शुरू कर दिए। जब हज़रत इलियास के जान के दुश्मन हो गया बादशाह और हुकूमत और उसके सारे कारिंदे, तो हज़रत इलियास ने गारों के अंदर पनाह ली अपनी जान और अपनी इज्जत को बचाने के लिए। और उसी असना में कुछ ऐसा भी हुआ कि जो जनूबी फ़लस्तीन का इलाका था, उसके हुक्मरान ने भी इसी बादशाह अख़ियब की मुशिका बेटी के साथ निकाह कर लिया। उस इलाके का भी ज़वाल, मशरक़ी और जनूबी दोनों फ़लस्तीन के इलाके जवाल बजीर हुए और सख्त अजाब से दोचार हुए। इनके हाकिम भी बदतरीन अजाब का दोचार हुए और इसकी कौम भी बदतरीन अजाब से दोचार हुई। असूल क्या है? पैगाम बड़ा वाज़े है। जो कौमें अल्लाह और अल्लाह के रसूलों की तालीमात का इनकार करती हैं, पहले छोटे अजाब से झंझोड़ी जाती हैं और अगर छोटे अजाब पर ना पलटें तो फिर बड़े अजाब से नीस्तो नाबूद कर दी जाती हैं। दूसरा असूल जो वाज़े तौर पर समझ आ रहा है, जो में शिर्क पर जम जाती हैं, पूरे तकब्बुर और जिद और घमंड से शिर्क पर डटी रहती हैं, वो कौमें दुनिया और आखिरत में नीस्तो नाबूद होती हैं। और तीसरा और शायद सबसे अहम असूल ये कि जो कौमें मुशरिकों के साथ दोस्ती की तरह डालती हैं, दोस्ती के हाथ बढ़ाती हैं, मुशरिक कौमों के साथ मेलजोल बढ़ाती हैं, रिश्ते ताल्लुक नाते दोस्तियां और निकाह और ऐसे मामलात करती हैं, वो कौमें बर्बाद हो जाती हैं दुनिया में भी और आखरत में भी। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की कौम ने मुशरिकों की बेटियों के साथ निकाह किए, दोस्ती की तरह डाली, दुनिया भी बर्बाद हुई और आखरत में भी बर्बाद हुए। आप देख लीजिए, अल्लाह कुरान में ये रुदादें इसीलिए सुनाते हैं और वजह भी बताते हैं। ला आयत लिउलिल अबसार, ये तो देखने वालों के लिए और दीदाए बीना रखने वालों के लिए इसमें बहुत बड़ी इबरत है। हमारे पास ये कुरान के वाक्य भी इबरत है मुशरिकों के साथ दोस्तियां निभाने के अंजाम में। और हमारी तो अपनी तारीख, बरे सगीर की तारीख के औराक अगर आप उलट कर देख लीजिए तो क्या हुआ था। अगर हम देखें, बाबर देखें, हमायूं देखें, वो तो जंग और जिहाद करते हुए आए थे और वो गालिब हो गए थे। इतनी बड़ी मुगल एम्पायर, इतनी बड़ी मुगल डायनेस्टी, लेकिन बादशाह अकबर के दौर में उस बादशाह अकबर ने, जब बादशाह जो मुशरिक हैं, जो हिंदू हैं, महाराजे हैं, उनकी बेटियों के साथ निकाह करना शुरू कर दिया, महाराजे हिंदू महाराजाओं की बेटियों को अपने महल में दाखिल करना शुरू कर दिया, तो फिर क्या हुआ? फिर दीन-ए-इलाही बना
और दीने इलाही बनने के बाद फिर इतनी बड़ी मुगल डायनेस्टी पर अल्लाह सुभाना ताला को आसमान से आफत नहीं भेजनी पड़ी थी, अल्लाह सुभाना ताला को कोई आफत से बिजली नहीं गिरानी पड़ी थी। वो सात समुंदर पार से, वो इंग्लैंड से, वो पोर्चुगल से वो आए थे, वो सेलर्स कुछ आए थे तिजारत करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी के साहिल पर बर्रे सगीर के, और आकर फिर यहाँ पर गालिब हो गए, हाकिम हो गए। 200 साल तक बर्रे सगीर के मुसलमान गुलाम बना के रखे गए, और वो इतनी बड़ी मुगल एम्पायर, वो इतनी बड़ी मुगल डायनेस्टी, वो ऐसे गिरी के फॉल ऑफ द मुगल डायनेस्टी की वजूहात में, और आप पढ़ते रहे अपने बचपन में। हमारा कुरान गवाही दे रहा है, हमारी तारीख गवाही दे रही है। कुरान पढ़ते हैं ताकि इबरत हासिल हो, तारीख हम पढ़ते हैं सो दैट हिस्ट्री डजंट रिपीट इटसेल्फ। लेकिन आज वो रुदादें फिर मौजूद हैं। आज ये सारी रुदादे होने के बावजूद हम उन्हीं हिंदुओं, उन्हीं बुत परस्तों, उन अपने हमसाए बुत बनाने वालों के साथ हम दोस्ती की पींगें डाल रहे हैं, हम दोस्ती की तरह बढ़ा रहे हैं, हम दोस्ती के हाथ बढ़ा रहे हैं। बॉर्डर खोल दिए गए हैं, बॉर्डर खोल दिए गए हैं, समझौता एक्सप्रेसेस चला दी गई हैं। आज हमारी बरियां, आज हमारे जहेज बंबई और कलकत्ता के बाजारों से बनते हैं, यहाँ के शोरफा की बेटियां और बेटे सकाफती ट्रूप्स बनते हैं, यहाँ की बच्चियां वहाँ नाचती हैं, वहाँ की बच्चियां यहाँ नाचती हैं। क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं? वहाँ के नाचने गाने वाले आके हमारी शादियों और हमारी बारातों और हमारी वलीमों के अंदर लाखों और करोड़ों रुपए के मुआवजे लेके हमारी महफिलों के अंदर रौनकें लगाने की कोशिश करते हैं। ऐसी ऐसी दोस्तियां आज शहर लाहौर के लोग, आज शहर लाहौर के लोग बसंत मनाते हैं, और उस अंदाज में मनाते हैं कि वहां के सिख और वहां के हिंदू वहां की रस्मों को छोड़ के आके यहां पे रस्में मनाते हुए नजर आते हैं। आज से कितने साल पहले सोनिया गांधी ने अगर कह दिया था कि हमें पाकिस्तान से जंग करने की जरूरत ही नहीं है, हम तो सकाफती जंग पाकिस्तान से जीत चुके हैं, आज हम उनसे दोस्ती की तरह बढ़ाते हैं। हमारी खुशियां, हमारी गमियां, हमारी शादियां, हमारी ब्याह पूरे के पूरे छाप है उनकी सकाफत का। हमारे टीवी के अंदर ड्रामे, हमारे केबलों के अंदर इंडियन ड्रामे और किस्तें चल रही हैं, दोस्ती की तरह नहीं है जो हम बढ़ा रहे हैं, तो और क्या। और फिर हद ये है कि ये दोस्ती की तरह बढ़ाते बढ़ाते हम वहां तक पहुंच चुके हैं कि हमारे टीवी स्क्रीन्स के ऊपर हमारे कुछ बड़े ही बेवकूफ किस्म के एंकर पर्सन ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ये दो कौमी चीज नजरिया था क्या, और दो कौमी नजरिए की जरूरत थी क्या, और पाकिस्तान बनाने की जरूरत थी क्या, हम तो अमन से वहां पे आबाद थे। आज हमारे टीवी के डिस्कशन फोरम्स के ऊपर हमारे एंकर पर्सन ये डिबेट्स कर रहे हैं कि पाकिस्तान बनाने की जरूरत क्या थी। अल्लाहु अकबर, कितनी कुर्बानियां आग के समुंदर और खून की होली खेल दी गई इस कुर्बानी में पाकिस्तान को हासिल करने के लिए। वो कटने वाले कट गए, वो मरने वाले शहीद हो गए, इस्मतें लुटाने वाले इस्मतें लुटा गए, और आज ये बैठे अपनी चौपालों में ये बात कर रहे हैं कि तुम्हें कटने की क्या जरूरत थी, तुम्हें मरने की क्या जरूरत थी, हमें पाकिस्तान बनाने की क्या जरूरत थी। कहां तक ले जाएगी ये दोस्ती हमें? अपने आप को ना कटहरे में खड़ा किया करें और सोचा करें कि कयामत का दिन हुआ, मैदान हश्र हुआ, और एक बूढ़े ज़ईफ़ ने अपने कांपते हुए हाथों से मेरा या आपका गिरेबान पकड़कर हमें सिर्फ ये कहा कि बेटी मेरी आंखों के सामने मेरी जवान बेटियों की इस्मतें उन सिखों और हिंदुओं ने लूटी, और उन जवान बेटियों ने मेरी आंखों के सामने कुओं में छलांगे लगाई, आग में छलांगे लगा के जला लिया अपने आप को, लेकिन मैं सब्र कर गया था, लेकिन मैं पी गया था अपनी बेटियों की कुर्बानी सिर्फ इसलिए कि एक खित्ता बन जाए, एक रियासत बन जाए, एक मुमलिकत बन जाए जिसकी गलियों में, जिसकी कूचों में मुसलमान बेटियां हया की रिदा, हया की चादर ओढ़े बेखौफ पुर अमन मुतमईन उन गलियों कूचों चौराहों में फिर रही हो। बताओ तुमने बना ली वो नगरी? बताओ तुमने बना ली वो रियासत? कोई है जवाब मेरे और आपके पास देने के लिए? कयामत के दिन एक बूढ़ी माँ अपने कपकपाते होंठों और अपनी बहती हुई आंसुओं के साथ अगर मेरे पास आके उसने मुझे ये कहा
कि बेटी मेरी आंखों के सामने मेरे जवान बेटों, मेरे शौहर, मेरे खूबसूरत नौजवान बेटों को कत्ल करके, उनके शहीद करके, उनके जिस्मों के टुकड़े करके उन सिखों ने और उन हिंदुओं ने अपने नेजों के ऊपर उछाले, और मैं अल्लाह अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह कह के सिर्फ इसलिए चुप कर गई थी, गम का घूंट पी गई थी, अपनी फराक और अपनी जुदाई को बर्दाश्त कर गई थी कि एक रियासत तो बन जाएगी, मेरे बेटे कुर्बान हो गए, एक जमीन तो बन जाएगी जिसमें अल्लाह अहकमुल हाकमीन का इस्लाम होगा, जिसमें कुरान होगा, जिसमें कुरान आई दस्तूर होगा। बताओ तुमने इस्लामी पाकिस्तान बना लिया? क्या होगा जवाब? क्या बाल के पूछने वालों के पास होगा कोई जवाब? अल्लाह सुभाना ताला हमें अपनी जिंदगी की मोहलत अमल में शिर्क से कराहत करने, मुश्रिकों से इज्तनाब करने और इस दोस्ती से रुकने की तौफीक अता फरमाए। इन किस्सों से हमें इबरत सीख के अपने लाए अमल उस्तवार करने की तौफीक अता फरमाए। इलियास अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया गया कि याद करो कि जब उसने अपनी कौम से कहा था तुम लोग डरते नहीं हो, क्या तुम बाल को पुकारते हो और तुम अहसनुल खालिकीन को छोड़ देते हो, उस अल्लाह को जो तुम्हारे और तुम्हारे अगले पिछले आबाव अजदाद का रब है? मगर उन्होंने इनकार कर दिया, सो अब यकीनन वो सजा के पेश किए जाने वाले हैं बजुस उन बंदगान के जिनको अल्लाह ने खालिस कर लिया। और इलियास का जिक्र खैर हमने बाद की नस्लों में बाकी रखा। सलाम है इलियास पर, हम नेकी करने वालों को ऐसी जजा देते हैं, वो वाकई हमारे मोमिन बंदों में से था। और लूत अलैहिस्सलाम भी उन्हीं लोगों में से थे जो रसूल बनाकर भेजे गए थे। और याद करो जब हमने उसको और उसके सब घर वालों को निजात दी थी सवाए एक बुढ़िया के जो पीछे रह जाने वालों में से थी, फिर बाकी सबको हमने तहस नहस कर दिया। आज तुम शब रोज़ उनके उजड़े दियार पर से गुजरते हो, क्या तुम्हें अक्ल नहीं आती? यकीनन रसूलों में से यूनुस अलैहिस्सलाम भी रसूलों में से थे। याद करो वक्त जब के वो भरी हुई किश्ती की तरफ भाग निकले थे, वाक्य हम पीछे सूरह अंबिया में पढ़ चुके हैं। फिर कुरानदाजी में शरीक हुए और उसमें मात खाई, आखिरकार मछली ने उसे निगल लिया, वो मलामत ज़दा था। अब अगर वो तस्बीह करने वालों में शामिल ना होते तो रोज़े क़यामत तक उसी मछली के पेट में रहते। तस्बीह क्या थी? ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। आखिरकार हमने उसे बड़ी सकीम हालत में एक चटिया ज़मीन पर फेंक दिया और उस पर बेलदार दरख्त उगा दिया। इसके बाद हमने उसे 1 लाख या उससे ज़ायद लोगों की तरह भेजा, वो ईमान लाए और हमने उन्हें वक्त ख़ास तक बाकी रखा। फिर ज़रा उन लोगों से पूछो क्या उनके दिल को ये बात लगती है कि तुम्हारे लिए हों बेटियाँ और उनके लिए हों बेटे? मुश्किन मक्का का असल में अंदाज़ था कि वो फरिश्तों को, मलाइका को मुअन्नस कहते थे और मुअन्नस कह के उनको अल्लाह की बेटियां कहते थे और फिर अल्लाह की बेटियां कह के उनकी मूर्तियां बना के उनके लिए मनते मुरादे, नजरे नियाजे, कुर्बानियां और इबादतें और चढ़ावे चढ़ाते थे, इस गरज से कि ये चूंकि अल्लाह की बेटियां हैं और हम इनको मनतों मुरादों से खुश करेंगे तो फिर ये हमारी दो काम करेंगी। एक तो ये कि ये हमारी जो दुनियावी हाजतें और जो दुनियावी दुआएँ हैं इनको नाउज़ुबिल्ला सुम्मा नाउज़ुबिल्ला अपने वालिद अल्लाह सुभाना ताला तक पहुंचाने का जरिया बनेंगी, और दूसरी बात यह है कि क़यामत के दिन हमारी सिफारिश करेंगी। तो उसका जवाब दिया जा रहा है कि हमने वाकई मलाइका को औरतें ही बनाया है और ये आंखों देखी बात कर रहे हैं? खूब सुन रखो, दरअसल ये लोग अपनी मन घड़त से बात कहते हैं और अल्लाह औलाद रखते हैं और फिर वाकई ये झूठे हैं कि अल्लाह ने बेटियों के बजाय बेटों के बजाय बेटे बेटियाँ अपने लिए पसंद कर ली। तुम्हें क्या हो गया है? कैसे हुक्म लगा रहे हो? क्या तुम्हें होश नहीं आता? या फिर तुम्हारे पास अपनी इन बातों के लिए कोई साफ सनद है तो लाओ अपनी किताब अगर तुम सच्चे हो तो। उन्होंने अल्लाह और मलाइका के दरमियान नस्ब का रिश्ता बना लिया है, हालांकि मलाइका खूब जानते हैं कि ये लोग मुजरिम की हैसियत से पेश होने वाले हैं और वो कहते हैं अल्लाह उन सिफात से पाक है जो उसके खालिस बंदों के सिवा दूसरे लोग उसकी तरफ मंसूब करते हैं। बस तुम और तुम्हारे ये माबूद अल्लाह से किसी को फेर नहीं सकते, सिर्फ उसको तुम्हारे ये माबूद अल्लाह से किसी को फेर नहीं सकते मगर सिर्फ उसको जो दोजख की भड़कती हुई आग में झुलसने वाला हो। और हमारा हाल तो ये है कि हम में से हर
एक का एक मकाम मुकर्रर है और हम सफ बस्ता खादिम और तस्बीह करने वाले हैं। ये लोग पहले तो कहा करते थे कि काश हमारे पास वो जिक्र होता जो पिछली कौमों को मिला था तो हम अल्लाह के चीदा बंदे होते, मगर जब वो आ गया तो उन्होंने इनकार कर दिया। अब अनकरीब इस रविश का नतीजा उन्हें मालूम हो जाएगा। अपने भेजे हुए बंदों से हम पहले ही वादा कर चुके हैं कि यकीनन उनकी मदद की जाएगी और हमारा लश्कर ही गालिब होकर रहेगा। बस ज़रा कुछ मुद्दत उन्हें उनके हाल पे छोड़ दो और देखते रहो, अनकरीब ये भी खुद देख लेंगे क्या ये हमारे अजाब के लिए जल्दी मचा रहे हैं। जब वो उनके सहन में उतरेगा तो वो उन लोगों के लिए बहुत ही बुरा दिन होगा जिन्हें मुतनब्बे किया जा चुका है। बस ज़रा उन्हें कुछ मुद्दत के लिए छोड़ दो, देखते रहें, अनकरीब ये भी खुद ही देख लेंगे। और फिर आखिरी तीन आयात सूरा सुआफात की, सुभाना रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये वो आयात हैं जिसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स नेक अमल करने के बाद इन तीन आयात को पढ़ता है तो उस नेक अमल का सबसे ज़्यादा भरपूर अजर दिया जाएगा। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको नमाज के बाद के मसनून अस्कार में भी पढ़ते थे, सुबह शाम के अस्कार में भी रखा गया है और इसीलिए हम इसको अपनी कुरान की नशिस्त के बाद भी पढ़ते हैं। नेकी सिर्फ करना ज़रूरी नहीं है, नेकी के लिए कबूलियत की दुआ और उसके अजर के इजाफे की कोशिश और फिर उसके बाद उसकी नेकी की हिफाजत की कोशिश करना ज़रूरी है। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सूरा सौद मक्की सूरत है, 5 रकुआत, 88 आयात, तरतीब के एतबार से 38 नंबर पर। हरूफ मुकत्तात की वजह से इसका नाम, और अगर हम देखें तो ये नबूवत का चौथा साल है जिसमें ये सूरत नाजिल हुई। और इसके पस मंज़र में वो वाक्या भी आता है कि तकरीबन नबूवत के चौथे साल हज़रत अबू तालिब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे और बहुत माली और हर किस्म की माशी माशरती कफालत और आपकी हिफाजत फरमाते थे, वो एक दफ़ा बहुत शदीद बीमार हुए। और जब वो बहुत शदीद बीमार हुए तो मुश्किन मक्का के जो सरदार थे उनके दिल में एक ख्याल आया और उन्होंने आपस में मशावरत की और फिर 25 सरदारों का एक ग्रोह भी हज़रत अबू तालिब के पास आया और उनके बेसिकली जो फैक्टर उनके जहनों में आया कि उन्होंने आपस में ये कहा कि देखो अभी तो हज़रत अबू तालिब का कि वो ज़िंदा हैं और अगर ये फौत हो गए और उसके बाद हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई एग्रेशन या ज़्यादती का मामला किया तो लोग कहेंगे कि जब तक शेख जिंदा था तब तक तो भतीजे को कहा कुछ नहीं और अब जब शेख फौत हो गए हैं तो उसके बाद भतीजे के ऊपर दस्तराजी या जुल्म और ज़्यादती करने लगे हैं, तो चलो हम हज़रत अबू तालिब का कि उनकी ज़िंदगी में जाते हैं और आपस में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई पैच अप, कोई रिकन्सिलिएशन और कोई मुसालहत का तरीका इख्तियार करते हैं। ये 25 सरदार हज़रत अबू तालिब के पास आए और उन्होंने जो हालात थे उनका तस्करा किया कि आपके भतीजे ने तो हमारी बस्ती को अजीब ही नाउज़ुबिल्लाह फितने में डाल दिया है और घर घर के अंदर लड़ाई और बिगाड़ डाल दिया है, माँ को बेटे से, शोहर को बीवी से, बहन को भाई से जुदा कर दिया है, तो आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि इनसे कहें कि कोई ऐसा तरीक़ाकार करें कि ना वो हमारे दीन को बुरा कहें तो ना हम उनके दीन को बुरा कहें, यानी कोई आपस में पैचअप हो जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके चचा ने बुलाया और सारी वरुदात सुनाई कि ये लोग आए हैं और तुम अपने और इनके दरमियान किसी किस्म का कोई अदल और इंसाफ का फ़ैसला करके कोई लाए अमल इख्तियार कर लो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से अपने चचा की बात अदब से सुनते रहे और जब उन्होंने जो कहना था वो कह चुके तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चचा मैं तो इनको सिर्फ एक कलमा कहता हूँ, मैं तो इनको सिर्फ एक कलमा बताता हूँ कि अगर वो उसके ताबे हो जाएं तो अरब क्या अजम यानी नॉन अरब्स भी इनके ताबे और इनके जेर दस्त हो जाएंगे। उन्होंने फौरन ही कहा कि वो कौन सा कलमा है और आपने क्या फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये कलमा सुनने के बाद इसी से तो मुखालिफत थी, इसी के साथ तो वो मानने को तैयार नहीं थे। ये जो 25 सरदार हैं ये अपना सर झटकते भिन भनाते गुस्से से पांव पटकते निकल गए और वो सारे का सारा मामला जो मुसालहत का हुआ था वो ख़त्म हो गया। असूल क्या मिलता है कि एक मुसलमान को वला यखाफूना लौमता लाइम बातिल के ख़िलाफ़ जम जाना है, पूरी इस्तकामत के साथ हक पे
डट जाना है, हक गोई करना, बेबाकी से करना, निडर होके जुर्रत से करना, बेबांगे दहन करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नजर आती है। और बातिल के साथ अंडर नो सेट ऑफ कंडीशंस, अंडर नो सिफारिश, ना दोस्ती का हाथ बढ़ाना है, ना मुसालेहत का हाथ बढ़ाना है, ना दोस्ती की तरह डालनी है, ना रिकंसाइल करना है, ना कॉम्प्रोमाइज करना है। लकुम दीनुकुम वलिया दीन। और फिर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी सुन्नत यहां पर नजर आ रही है वो क्या है? निज़ाम को बदलने की बात, गलत निज़ाम, तागूती निज़ाम, शैतानी निज़ाम को बदलने का अंदाज नज़र आ रहा है। याद रखिए, बिलीव यू मी, अगर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो उनकी आंखों के तारे, लाडले, सादिक और अमीन जाने जाने वाले, अगर वो सिर्फ अपने हुजरे में और अपने घर में रह के नमाज, रोज़ा, ज़कात, तस्बीहात, कुरान की तलावत करते रहते और उनके निज़ाम की बात ना करते, उनकी शिर्क का खात्मा ना करते, उनके सिस्टम को चेंज करने और इरेडिकेट करके इस्लाम का निज़ाम और ज़मीन पर अल्लाह के दीन की हाकमियत को कायम करने की बात ना करते, तो ये मुखालिफत कभी ना आती। सारी मार पीट, टॉर्चर, परसिक्यूशन, वो जो बस्ती से निकाले गए, वो जो हिजरत पर मजबूर किए गए, वो जो पत्थर बरसाए गए, वो जो पेटों से पत्थर बांधे, वो जो लकुलुखान हुए, उसकी अंडरलाइंग कॉज यही थी कि आप उनके सिस्टम को, उस तागूती निज़ाम को, उस शैतानी निज़ाम में माशरत और मईशत को बदल के अल्लाह का रब पसंद मईशत और माशरत का निज़ाम बनाने का पैगाम देते थे। ये वो सुन्नत मुअक्कदा है। आज नमाजें पढ़ने वाले नमाजों की सुन्नत मुअक्कदा को छोड़ने का तो तसव्वुर भी नहीं करते। आज हम रोज़े भी रखते हैं, तरावी भी पढ़ते हैं, सुन्नतों को भी अपनाते हैं, सुन्नत के तरीके से हम पानी भी पीते हैं, सुन्नत के मुताबिक हम खाना भी खाते हैं, सुन्नत के मुताबिक हम पोज सोते भी हैं, जागते भी हैं, सब कुछ सुन्नत के इत्तबा में करते हैं। लेकिन मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सबसे बड़ी सुन्नत है, जिसकी खातिर आपने सबसे ज़्यादा तकलीफें, जिसकी खातिर आपने सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ पेश की और आपने तकलीफें बर्दाश्त की, निज़ाम को बदलने, अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह की हाकमियत को कायम करने, कुरान को आइन, कुरान को दस्तूर, कुरान को निज़ाम में हकूमत बनाने की जो सुन्नत है, इसको शायद आज हम भुला चुके हैं। अल्लाह हमें सुन्नत का दरस पढ़ने, इस सुन्नत मुअक्कदा को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने और इस्लामी पाकिस्तान, जिसमें आइन, दस्तूर, निज़ाम हकूमत और निज़ाम हयात कुरान और हदीस के पैमाने पर हो, वो बनाने की तौफीक अता फरमाए। सूरा स्वाद का जो बुनियादी पैगाम है वो रजू इल्लाह का पैगाम है और अल्लाह सुबहाना ताला यहाँ पर नबियों के वाक़ियात, हज़रत दाऊद, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और फिर हज़रत अय्यूब के किस्से सुनाएगा कि कैसे वो हर हाल में अल्लाह की तरफ रजू करते थे। रजू इल्लाह का तस्करा और तरीका मैंने कल आपसे बात की थी कि रजू इल्लाह कैसे कैसे होता है, दुख में कैसे तकलीफ़ और मुश्किल की हालत में ज़िक्र, शुक्र और सब्र करके तकलीफ़ को जायज़ तरीके से दूर करके, हाजत रवाई करके, इस्तग़फ़ार करके रजू करना है, और जब खुशी और नेमत मिलती है तो ज़िक्र, शुक्र और तकब्बुर की नफ़ी करके, अमली शुक्र करके, इस्तग़फ़ार करके ये अल्लाह की तरफ रजू करना है। जब ज़िंदगी में कोई फ़ैसला करना है, कोई गाइडेंस चाहिए, तो कुरान और हदीस की तालीमात और अहकामात की तरफ रजू करना है। जब गुनाह हो जाए तो तौबा के लिए रजू करना है, और जब कोई हाजत हो तो दुआ करके, कौल रब्बुकुम उद्उनी, झोली फैलाकर दुआ करके रजू करना है। तो बुनियादी तौर पर ये अनाबत और रजू का पैगाम देती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सौद वल कुरान ज़िक्र। सौद कसम नसीहत भरे कुरान की, बल्कि यही लोग जिन्होंने मानने से इनकार कर दिया है सख्त तकब्बुर और ज़िद में है। मैंने आपको इनकार हक़ की वजूहात पहले भी बताएं। इससे पहले हम ऐसी कितनी ही कौमों को हलाक कर चुके हैं और जब उनकी शामत आई तो वो चीख उठे, मगर वो वक्त बचने का नहीं होता। उस वक्त उसको इस बात पर बड़ा ताज्जुब हुआ
इन लोगों को इस बात पर बड़ा ताज्जुब हुआ कि एक डराने वाला खुद उन्हीं में से आ गया। मुनकरीन कहते हैं कि ये साहिर है, सख झूठा है, क्या उसने सारे खुदाओं की जगह बस एक खुदा बना दिया, ये तो बड़ी अजीब सी बात है। और सरदारा ने कौम ये कहते हुए निकल गए, चलो डटे रहो अपने माबूदों की इबादत पर, ये बात तो किसी और ही गर्ज से की जा रही है, ये बात हमने जमाने करीब की मिल्लत में कभी देखी नहीं, ये कुछ नहीं है मगर एक मन घड़त बात, क्या हमारे दरमियान बस यही एक शख्स रह गया जिस पर अल्लाह का जिक्र नाजिल हो। असल बात यह है कि ये मेरे जिक्र पर शक कर रहे हैं, अल्लाह जवाब दे रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका नहीं, ये मेरे कुरान का शक कर रहे हैं। ये सारी बातें इसलिए कर रहे हैं कि उन्होंने मेरा अजाब का मजा चखा नहीं है ना, क्या तेरे दाता गालिब और परवरदिगार की रहमत के खजाने इनके कब्जे में है, क्या ये आसमान और जमीन और उनके दरमियान की चीजों के मालिक हैं, अच्छा तो ये आलम असबाब की बुलंदियों पर चढ़ के तो देखें, ये तो जत्थों में से छोटा सा जत्था है, कौन मुश्किने मक्का का, वो जो पांव पटकते हुए गए थे ना उनका तस्करा, जो इसी जगह शिकस्त खाने वाला है। मक्का के इतने इब्तदाई दौर में मक्का वालों मुश्किनों की शिकस्त की खुशखबरी ये आलिमुल गायब है। इनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम आद और मेखों वाला फिरौन, फिरौन को मेखों वाला इसलिए कहा जाता था कि एक तो बहुत ही बड़ी सी उसकी फौजें और लश्कर थी और बहुत सी खेमे जो थे वो मेखों से गाड़े जाते थे, और फिर वो मेखों के साथ हाथों में और पाँव में मेखें और कील गाड़ के लोगों को सूली चढ़ाता था, और समूद और कौम लूत और एक्का वाले झुटलाए गए जत्थे तो वो थे, इनमें से हर एक ने रसूलों का इनकार किया और मेरी अकूबत का फैसला उन पर चस्पा हो गया। ये लोग बस अब एक धमाके के मुंतजर हैं जिसके बाद कोई धमाका नहीं होगा, और कहते हैं ऐ हमारे रब यौमुल हिसाब से पहले मेरा हिसाब जल्दी कर दे। तो आप क्या करें, इन बातों पर सब्र करें जो ये बना रहे हैं, और उनके सामने हमारे बंदे दाऊद अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करें जो बड़ी कुव्वतों का मालिक था, और क्या करते थे, अच्छी बात क्या थी, इन्नाहु अवाब, अल्लाह की तरफ रजू करते थे। और मैंने आपको बताया ना ये दोनों बाप बेटा कैसे रजू करते थे, हर हालत में जिक्र और शुक्र करके। हमने पहाड़ों को इसके साथ मुसख़र कर दिया, सुबह शाम वो उसके साथ तस्बीह करते थे, परिंदे से मटाते थे और सबके साथ उसके साथ तस्बीह की तरफ मुतवज्जे होते थे। हमने उसकी सल्तनत मजबूत कर दी थी, उसको हिकमत अता की थी और फैसला कुन बात का कहने की सलाहियत बख्शी थी। फिर तुम्हें कुछ खबर पहुंची उन मुकदमे वालों की जो दीवार पर चढ़ के उसके बाला खाने में आ गए थे, ये कब की बात है, हज़रत दाऊद का आपने फरमाया था ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि उनका तहज्जुद बेहतरीन तहज्जुद था, इशा पढ़ के सो जाते थे, फिर आधी रात के बाद नींद तोड़ के उठते थे, फिर तहज्जुद पढ़ के सो जाते थे, फिर नींद तोड़ के फजर के लिए उठते थे, तो ये अपने बाला खाने में तहज्जुद की नमाज अदा कर रहे थे। जब दाऊद अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो वो उन्हें देखकर घबरा गए, जाहिर है पीछे की दीवार से आधी रात को कोई फलांग के आएगा तो घबराएंगे ना। उन्होंने कहा डरिए नहीं, हम दो फरीके मुकदमा हैं जिनमें एक ने दूसरे पर ज्यादती की है, आप हमारे दरमियान ठीक ठीक हक के साथ फैसला कर दीजिए, बेइंसाफी ना कीजिए और हमें राह रास्त बताइए। अब मजलूम ने क्या बताया, ये मेरा भाई है, इसके पास 99 दुम्बियां हैं और मेरे पास एक ही दुम्बी है, ये अल्लाह है ना, किसी को ज़्यादा देकर आजमाता है, किसी को कम देकर आजमाता है, जिसको ज़्यादा देकर आजमा रहा होता है उसने क्या करना होता है, जिक्र शुक्र तकब्बुर की नफ़ी और तकब्बुर से बच के उसने जुल्म और जबर से बचना होता है। और ये भाई जिसके पास एक दुम्बी थी वो क्या कहता है, मेरे पास एक ही दुम्बी है, और इस 100 दुम्बी वालों ने क्या कहा है, उसने मुझसे कहा है कि ये एक दुम्बी भी मेरे हवाले कर दो। हाँ ये मालदार किस चक्कर में पड़ा था, ये वो 99 के चक्कर में पड़ गया था, 99 को 100 बनाने के चक्कर में, उस ये हिरस है, ये हवस है, ये तमा और माल की मोहब्बत, उसने कहा कि ये एक दुम्बी भी मेरे हवाले कर दो, नाकाम हो गया ना, बर्बाद हो गया ना ये 99 दुम्बियों वाला। उसने गुफ्तगू में भी मुझे दबा लिया, दाऊद अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, इस शख्स ने अपनी दुम्बियों के साथ तेरी दुम्बी मिला लेने का मुतालिबा करके यकीनन तुझ पर जुल्म किया है, और वाकया ये है कि मिलजुल कर साथ रहने वाले लोग अक्सर एक दूसरे पर ज्यादती करते रहते हैं। हाँ जी एक असूल पता चल रहा है, इकट्ठे रहने वाले कंबाइंड सिस्टम्स में रहने वाले एक दूसरे पर कुछ ना कुछ ज्यादतियाँ करते रहते हैं, लेकिन कौन बचते हैं, इससे वही बचते हैं जो ईमान रखते हैं, अमाले सालिया रखते हैं, और ऐसे लोग कम ही होते हैं, अल्लाह हमें इन कम में बना दे। ये बात कहते कहते दाऊद अलैहिस्सलाम समझ गया कि ये तो हमने दरअसल उसकी आजमाइश की है। असल में
हज़रत दाऊद का तरीका है ना कि हर कंडीशन में अल्लाह की तरफ रुजू करते थे। अब इस सिचुएशन में जब वो दो फरीके मुकदमा आए और अपना मुकदमा पेश किया और हज़रत दाऊद ने अदल का फ़ैसला दिया, तो वो अदल का फ़ैसला देते देते साथ ही उन्होंने अपना मुहासबा किया कि मैं लोगों को, इनको तो फरीके मुकदमा को मैं ये कह रहा हूँ, मैं खुद क्या कर रहा हूँ। और फिर जब उन्होंने अपना मुहासबा किया तो उनको अपनी कोई बशरी कमी नज़र आ गई इस मामले के हवाले से, इसी सिचुएशन में कोई उनको अपनी कमी नज़र आ गई। और जब इस तरह रुजू किया तो फिर क्या किया, फिर अपने रब से माफ़ी मांगी, सजदे में गिर गए और रुजू कर लिया, तब हमने उसका वो कसूर माफ़ कर दिया। यकीनन हमारे यहाँ उसके लिए तकर्रुब का मकाम और बेहतरीन अंजाम था। ये कुरान में और हदीस में ये रुदाद मौजूद नहीं है। बहुत सी तफसीर में ना हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की इस वाक़े में बहुत से किस्से लिखे गए हैं, लेकिन सही हदीस से कुछ भी साबित नहीं है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने क्या किया था और उनको किस बात का एहसास हुआ था। तो इसराइलियात में तो बहुत ही सब स्टैंडर्ड से कुछ वाक़यात लिखे हुए, लेकिन हमें चूंकि हदीस में साबित नहीं है, ना कुरान ने बताया, कुरान ने शारे किनाए में बात की, तो लिहाजा हमें भी इसकी कुरेद और टो में जाने की ज़रूरत नहीं है। हमने उसे कहा है आले दाऊद, हमने तुझे ज़मीन में खलीफा बनाया है, लिहाजा तू लोगों के दरमियान हक के साथ हुकूमत कर और ख्वाहिश नफ्स की पैरवी ना कर, वो तुझे अल्लाह की राह से भटका देगा। जो कोई अल्लाह की राह से भटकेगा यकीनन उनके लिए सख्त सज़ा है, वो यौमुल हिसाब ही को भूल गए। हमने इस आसमान में, आसमान और ज़मीन को और उस दुनिया को जो इसके दरमियान है फजूल पैदा नहीं किया है। ये क्या है, ये तो इम्तिहान का है ना, देकर ना देकर, देने के बाद लेकर ना देने के बाद देकर, फजूल पैदा नहीं किया है। ये तो उन लोगों का गुमान है ना जिन्होंने कुफर किया है, और ऐसे काफरों के लिए बर्बादी है जहन्नुम की आग से। क्या हम इन लोगों को जो ईमान लाएँ और नेक अमल करते हैं और उन लोगों को जो ज़मीन में फसाद करते हैं उनको बराबर कर दें, क्या मुत्तकियों को हम फाजरों जैसा कर दें। ये एक बड़ी बरकत वाली किताब है जो हमने तुम्हारी तरफ नाजिल की है ताकि ये लोग उसकी आयात पर गौर करें और अक्ल और फिक्र रखने वाले सबक लें। दाऊद को हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसा बेटा दिया, बेहतरीन बंदा, द बेस्ट लेबल अगर अल्लाह किसी को दे सकता है तो वो क्या, नियमल अब्द। अल्लाह कह रहा मेरा बेहतरीन बंदा, और उस बेहतरीन बंदे की सिफ्त क्या है, इन्नहु अवाब, वो अल्लाह की तरफ रजू करते थे। अल्लाह की तरफ रजू करने के मैंने पांच तरीके आपको बताए हैं ना, तो अच्छा बंदा वो था जो हर हर हाल में अल्लाह की तरफ रजू करते थे। और रजू करने के आगे वाक़यात काबिले ज़िक्र है, वो मौका जब शाम के वक्त उसके सामने खूब से धारे हुए तेज़ रौ घोड़े पेश किए गए, घोड़ों का एक प्लेटून या आला अरबी नस्ल की एक बटालियन थी, इंस्पेक्शन कर रहे हैं ना, मुआयना कर रहे हैं, तो उसने कहा कि मैं इस माल की मोहब्बत अपने रब की याद की वजह से इख्तियार कर रहा हूँ। ये ना रजू करने का बड़ा प्यारा सा तरीका है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि इतने घोड़ों को मैं अपने तकब्बुर या तफाखुर या रिया या दिखावे के लिए नहीं, या अपनी ताकत के जो डंके बजाने के लिए नहीं चाहता और नहीं जमा कर रहा हूँ, मैं तो ये जानवर इतने घोड़े इसलिए रखना चाहता हूँ, इनकी ख्वाहिश इसलिए कि मैं चाहता हूँ कि ये मेरे किस लिए काम आए। वो जो कहा गया ना मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसलिए इनकी मोहब्बत रखता हूँ। यहाँ तक कि वो जब घोड़े निगाह से ओझल हो गए तो उसने हुक्म दिया कि उन्हें मेरे पास लाओ, फिर लगा उनकी पिंडलियों और गर्दनों पर हाथ फेरने। मोहब्बत और शफकत है ना जानवरों से भी। आप याद रखिएगा कि तमाम नबियों के ना तरीके एक जैसे होते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जानवरों के साथ शफकत करते हुए नज़र आते हैं। और देखो सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी हमने आजमाइश में डाला और उसकी कुर्सी पर एक जसद ला कर फेंका, फिर उसने रजू किया और कहा कि मेरे रब मुझे माफ़ कर दे और मुझे वो बादशाही दे जो मेरे बाद किसी के लिए सजावार ना हो, बेशक तू ही असल दाता है। ये क्या जसद था, असल में जो मैंने अभी आपको हज़रत इलियास की रुदाद से पहले बताया ना, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद तो हुकूमत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिली, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का बेटा रुझाम। अब जब इतनी वसी हुकूमत और रियासत थी तो एक मौके पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में ये ख्वाहिश और आरजू पैदा हुई कि काश मेरा जानसीन और मेरा वली अहद वही बेटा रुझाम जो है वो फ़लस्तीन का हुक्मरान हो जाए।
लेकिन ये नबी वो लोग थे कि ये जब इनके दिलों में ख्वाहिशें और तमन्नाएं और आरजुएं भी आती थी ना, तो भी वो अल्लाह की तरफ रुजू करते थे। अब इस तमन्ना पर जब उन्होंने रुजू किया तो उन्होंने फौरन रियलाइज किया कि ये तमन्ना तो अल्लाह के हलाल पैमानों के मुताबिक दुरुस्त ही नहीं है। एक नालायक, एक ना अहल, एक सुस्त, एक काहिल, और कुछ रवायात में आता है कि वो तो नमाजी भी नहीं था बेटा, वो जो स्पेसिफिक अल्लाह कुरान में ना अहल जानशीन कहते हैं उनमें से था। तो जब बेटे के हालात का जायज़ा लिया और अपनी तमन्नाओं के साथ अल्लाह की तरफ रजू किया अहकाम के साथ, तो फिर इस बात को रियलाइज़ किया कि ये मेरी ख्वाहिश गलत थी। ऐ मेरे रब, मुझे माफ़ कर दे और अब मुझे वो बादशाही दे जो मेरे बाद किसी के लिए सज़ावार ना हो, बेशक तू ही असल दाता है। अल्लाह को ये माफ़ करने और रजू करने का तरीका बहुत ही पसंद आया। हमने उसके लिए हवा को मुसख़र कर दिया जो उसके हुक्म से नरमी के साथ चलती थी, जिधर वो जाता था। शयातीन को मुसख़र कर दिया, हर तरह के मेमार, गुत्ते खोर और दूसरे जो पाबंदे सलासिल थे, हमने उससे कहा कि ये हमारी बख्शिश है, अब तुझे इख्तियार है जिसे दे और जिसे चाहे रोक, कोई हिसाब नहीं। यानी अल्लाह ने फिर कह दिया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अब ये हुकूमत अगर आपके पास इख्तियार है जिसको मर्जी दें। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने बेटे को वली अहद नहीं बनाया था। वैसे भी इन नबियों की सुन्नत में खिलाफत का तसव्वुर मिलता है, मलूकियत और बादशाहत का, हकूमत के निज़ाम का कोई जवाब नहीं मिलता। हमारे बंदे अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र करो, पीछे हम किस्सा वजाहत से पढ़ चुके हैं, आज रीड कर लीजिए। जब उसने अपने रब को पुकारा था, शैतान ने मुझे सख्त तकलीफ़ और अजाब में डाल रखा है और हमने उसे हुक्म दिया अपना पांव ज़मीन पर मार, ये ठंडा पानी नहाने के लिए है और पीने के लिए। हमने उसे अहलो अयाल वापस कर दिए और उनके साथ उतने ही और अपनी तरफ से रहमत के तौर पर और अक्ल और फिक्र रखने वालों के लिए दर्स के तौर पर। हमने उसे कहा तिनकों का एक मुठ्ठा ले और उसे मार। असल में बीवी ने कसम खा ली थी जब बीमार हुए थे, बीवी अब इयादत जब नहीं करती थी, तो इन्होंने कसम ली थी कि मैं 100 कोड़े मारूंगा, तो उस कोड़ों की जगह ये 100 तिनकों का गट्ठा मारने का हुक्म अल्लाह ने दिया। हमने उसे साबिर पाया, बेहतरीन बंदा। कैसा बेहतरीन बंदा, नेअमल अब्द, क्या सिर्फ थी, इन्नहू अवाब, खुशी में, गमी में, हाजत में, रहनुमाई में, गुनाहों के करने के बाद हर शक्ल में अल्लाह की तरफ रजू करना। हमारे बंदे इब्राहिम, इसहाक, याकूब अलैहिस्सलाम का जिक्र करो, बड़ी कुव्वत अमल रखने वाले, दीदावर लोग। हमने उनको ख़ास सिफत पर बरगजीदा किया था, वो कौन सी सिफत थी, दार आखरत। यकीनन हमारे यहाँ उनका शुमार चुने हुए नेक बंदों में से था, इस्माइल, यसा और ज़िलकिफल। ये दो कुछ के नज़दीक यसा और ज़िलकिफल, कुछ के नज़दीक इनको नबी कहा गया है और कुछ इनको नबी नहीं कहते। अगर इनको नबी कहा जाए तो कुरान में 27 अंबिया का जिक्र है, और अगर इनको नबी तस्लीम न किया जाए तो फिर 25 का। और हर एक उनमें से नेक था, ये जिक्र था। अब सुनो, मुत्तकी लोगों के लिए बेहतरीन ठिकाना है हमेशा रहने वाली जन्नत, जिनके दरवाजे उनके लिए खुले होंगे। हाँ, मुत्तकियों के लिए अंजाम, अल्लाह सुबहाना ताला कुरान में जन्नत के हसूल के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट हालत और जज्बे का जिक्र करता है ना, वो तकवा। सबसे ज़्यादा जिसको जन्नत के मिलने का तस्करा किया जाता है ना, वो मुत्तकी। वो कैसे होंगे, उनके लिए जन्नतों के दरवाजे खुले होंगे। रब पसंद ज़िंदगी गुजारते थे, रब से डर डर के ज़िंदगी गुजारते थे। अल्लाह दो खौफ और दो बेखौफियाँ जमा तो नहीं करता ना, जो दुनिया में खौफ सदा होता है आखिरत में उसको बेफिक्र करता है, और जो दुनिया में बेखौफ होकर ज़िंदगी गुजारता है उसे आखिरत में खौफ सदा करेगा। जो रब पसंद गुजारता है मन पसंद आखिरत, जो मन पसंद गुजारता है उसके लिए है नापसंद आखरत। ये मुत्तकी रब पसंद गुजारते हैं, जन्नतों के खुले होंगे दरवाजे, तकिया लगा के बैठे होंगे, खूब खूब फवा के मशरूबात तलब कर रहे होंगे, शर्मीली हम सिन बीवियाँ होंगी। ये वो चीज़ें हैं जिन्हें हिसाब के दिन अता करने का तुमसे वादा है। ये हमारा रिस्क है जो कभी ना ख़त्म होने वाला है। ये जन्नत किसके लिए वादा है, मुत्तकी के लिए, तकवा करने वालों के लिए। तकवा का मतलब क्या है, तकवा का मतलब है खौफ और डर।
अल्लाह से डरना, अल्लाह से खौफ और हैबत महसूस करना, अल्लाह की किस चीज़ का, उसकी सज़ा का, जज़ा का, उसके गज़ब का, उसके इंतकाम का, उसके हिसाब किताब का, उसके सामने खड़े होने का, अमाल नामे के खुलने और तुलने का, उसकी पूछ गिछ का, और सबसे बढ़ के उसकी नाराज़गी का। तकवा का मतलब है डर जाना, बच जाना, परहेजगारी इख्तियार करना, अल्लाह के खौफ से, इन तमाम चीज़ों के डर से परहेजगारी इख्तियार करना। हज़रत उमर के हवाले से वो पता चलता है ना, वो सवाल और जवाब का मुकालमा के पूछा गया कि तकवा क्या है, तो सवाल आगे आया कि क्या तुम कभी कभी खारदार झाड़ियों में से गुजरे हो, तो बताने वाले ने बताया कि हाँ, जब खारदार झाड़ियों में से गुजरता हूँ तो मैं अपने दामन और कपड़ों को समेट के गुजर जाता हूँ कि मेरा दामन किसी कांटे से ना उलझ जाए। तो आपने फरमाया कि फिर यही तो मुत्तकी की तरह ज़िंदगी गुजारने का तरीका है कि दुनिया की रानाइयाँ, दुनिया की आलाइशें, दुनिया की टेम्पटेशन वाली चीज़ों से बच के ज़िंदगी गुजार। आपसे पूछा गया तकवा कहाँ होता है, आपने अपने कल्बे मुबारक की तरफ इशारा करके फरमाया तीन दफ़ा, तकवा हाकुना, तकवा हाकुना, तकवा हाकुना, दिल की हालत है वो दिल जिसके लिए आपने फरमाया था कि सुन रखो, जिस्म का एक टुकड़ा है, जब तक वो ठीक होता है सारा जिस्म ठीक होता है, और जब वो ख़राब हो जाता है तो सारा जिस्म ख़राब हो जाता है। सुन रखो, वो टुकड़ा दिल है, तकवा दिल की हालत है, और ये वो हालत है जो अल्लाह सुबहाना ताला के यहाँ बहुत महबूब और पसंदीदा है। अल्लाह ने कुरान देते वक्त सबसे पहले क्या कहा था, किसको हदायत देगा, हुदल्लिल मुत्तकीन, ये वो मुत्तकी हैं जिनके लिए जन्नत अल्लाह ने कहा है, उद्दत लिल मुत्तकीन, ये तैयारी जन्नत मुत्तकियों के लिए। अल्लाह फरमाता है इन अल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, इन अल्लाह माल मुत्तकीन, अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं इन तस्बिरू व तत्तकू ला यज़ुर्रुकुम कैदुहुम शैया, अगर तुम सब्र करके अल्लाह का तकवा और परहेजगारी इख्तियार करोगे तो दुश्मनों की बड़ी से बड़ी चालें तुम्हारा नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे। अल्लाह कुरान में कहता है हर जगह तकवा, लिबास की बात होती है, लिबास उ तकवा जालिका खैर, मुत्तकी का लिबास बेहतरीन लिबास है। रोज़ों की फजीयत की बात होती है कि तुम पर रोज़े फ़र्ज कर दिए गए हैं, कुतिबा अलैकुम अस्सियामा मिन क़ब्लिकुम, क्यों फ़र्ज किए गए, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अगर हज की बात की जाती है तो अल्लाह कहता है वतज़व्वदू फ़इन्ना ग़ैरा ज़ादित तकवा, ज़ादेरा ले जाओ, लेकिन बेहतरीन ज़ादेरा तकवा का है जो अपने साथ हज पे लेके जाना। अल्लाह कुर्बानी की बात करता है तो अल्लाह कहता है कि लन यनाल्लाह, अल्लाह को तुम्हारे गोश्त, तुम्हारे खून नहीं पहुंचते, क्या पहुंचता है, तुम्हारे दिलों का तकवा पहुंचता है। हर चीज में तकवा, हर चीज में खौफे खुदा और परहेजगारी, कितना पसंद है मेरे रब को तकवा। अल्लाह सुबहाना ताला की इस पसंदीदगी के लिए वह हदीस के अल्फाज आते हैं ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो कतरे जो अल्लाह सुबहाना ताला को सबसे ज़्यादा महबूब हैं, एक शहीद के खून का कतरा और एक मोमिन के खौफे खुदा से बहने वाला आंसू का कतरा। और इतना पसंद है अल्लाह सुबहाना ताला को खौफे खुदा से रोना, हदीस के अल्फाज हैं कि खौफे खुदा से बहने वाले आंसू का कतरा जिस चेहरे को छू जाता है, अगर वो आंसू ना मक्खी के सर के बराबर भी हो, तो जिस चेहरे को वो आंसू का कतरा छू जाता है उस चेहरे पर जहन्नुम की आग हराम है। और वो जो आज आपने हदीस सुनी कि सात लोग अल्लाह के अर्श के साए में होंगे, उनमें से एक कौन सा था, वो सातवां बुखारी की हदीस में वो था ना जो तन्हाई में अपने गुनाहों को याद करते और खौफ खुदा से रोता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, आसान हिसाब किया, आप दुआएं कसरत से मांगते थे, तो उन्होंने सवाल किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ लोग बिला हिसाब भी जाएंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा वो लोग जो अपने गुनाहों को याद करके रोते हैं, आसान हिसाब उनका होगा, बिला हिसाब वो होंगे, अल्लाह के अर्श के साए में वो होंगे। और हदीस बताती है कि जब मोमिन के रोंटे अल्लाह के खौफ से खड़े हो जाते हैं उस वक़्त उसके गुनाह झड़ते हैं। ये खौफ खुदा है और ये वो जज्बा है जो बहुत ही मेरे रब को पसंद है। और वैसे मैं आपको बताऊं कि ये एहसास होना ना कि मेरा इन अल्लाह काना अलैकुम रकीबा, कि मेरा रब निगरान है, और ये एहसास बच्चे दीने फितरत पर होते हैं, उनमें ज़्यादा होता है। वो आपने वाक्य सुना होगा ना एक परहेजगार मुत्तकी बच्चे का, कि बाप और बेटा वो कहीं रस्ते पे जा रहे थे, उन्होंने पका हुआ आंबों का
एक पेड़ देखा तो बाप ने कहा कि बेटा तू नीचे खड़ा हो, मैं ऊपर चढ़ता हूँ, मैं आम पके हुए तोड़ के लाता हूँ, और देख तू ध्यान रखना, जरा कोई आया ना तो मुझे बता देना। अब जैसे ही वो बाप ऊपर चढ़ा और वो पके हुए आम की तरफ उसने हाथ बढ़ाया तो बच्चे ने शोर मचा दिया, वो देख रहा है, वो देख रहा है। अब बच्चा धड़ाम से, बाप फौरन ही नीचे आया, उसने कहा कौन देख रहा है? उसने कहा अल्लाह देख रहा है। तो ये एहसास ना कि मुझे अल्लाह देख रहा है, ये तकवा है। समी बसीर अलीम रब देख रहा है, ये तकवा है। वो वाक्या एक इमाम का आता है कि उनके बहुत से शागिर्द थे और वो अपने शागिर्दों में से ना एक शागिर्द को ज़्यादा सबक दिया करते थे और बाकियों को कम सबक देते थे। तो बाकी शागिर्दों ने थोड़ा सा एतराज़ किया कि आप इसको ज़्यादा और हम दूर से सभी आए, आप इसको ज़्यादा और हमें कम सबक क्यों देते हैं? तो इमाम ने ना एक फिर उनको एक पर्चा दिया इम्तिहान का, उन्हें कहा कि बस तुम सब ने क्या करना है कि तुम एक बकरी मुर्गी लोगे और मुर्ग को तुम ज़िबा करोगे, लेकिन शर्त यह कि ऐसे जगह पर जहाँ तुम्हें कोई देख नहीं रहा होगा, और फिर मुझे कल आके तुम रिपोर्ट दोगे। अब सारे अगले दिन आए और अगले दिन उनसे पूछा तो एक ने कहा कि मैं तो अपने घर की दीवार के पीछे चला गया, एक ने कहा कि मैं जंगल में चला गया, एक ने कहा मैं कब्रिस्तान में चला गया, किसी ने कहा मैं दरख्त के तने के पीछे करके आया, और सब समझ रहे थे कि उन्होंने ना अपने उस्ताद का काम कर लिया और बड़ी फरमा बरदारी की है। अब ये जो ज़्यादा लायक वाला था ना, जिसको ज़्यादा सबक देते थे इमाम साहब, इनसे जब पूछा तो इसने इनकार कर दिया। अब बाकी के बड़े खुश हुए कि देखा इसकी नाफरमानी अब ज़रा साबित हो गई ना। तो उसने फौरन उसने असल में जो जवाब दिया, उसने कहा कि इमाम साहब आपने शर्त बड़ी कड़ी लगाई थी, आपने शर्त ये दी थी कि मैं अपने उस मुर्ग को उस जगह पर ज़िबा करूँ जहाँ मुझे कोई देख नहीं रहा, और मैं जहाँ भी गया, मैं सहरा में भी गया, मैं कब्रिस्तान में भी गया, मैं पहाड़ों में भी गया, मैं जंगल में भी गया, मैं दरख्त के पीछे भी छुपा, मैं अपनी दीवार के पीछे भी छुपा, लेकिन मुझे हर जगह ये एहसास होता रहा कि मेरा रब मुझे देख रहा है। तो ये जो एहसास है ना कि रब देख रहा है, ये तकवा के जज्बों को नशोनुमा देता है। और इतना प्यारा है अल्लाह को ये जज्बा, और इतना महबूब है अल्लाह को ये तकवा का जज्बा, कि जिसके दिल में खौफ खुदा होगा ना, अल्लाह उसको बख्श देगा। अल्लाह कुरान में फरमाता है वलिमन खौफ मकाम रब्बिही जन्नतान, कि जो अल्लाह के हजूर खड़े होने से डर गया कि मैं खड़ी होंगी कैसे, मैं अल्लाह को फेस करूंगी कैसे, मैं अल्लाह को जवाब दूंगी कैसे, ये खौफ जिसके दिल में आ गया ना, उसको अल्लाह बख्श देता है। वो वाक्या भी आता है ना कि एक शख्स था जो बहुत ही गुनाहगार था, और वो बहुत ही गुनाहगार, इतना जियाकार था कि बुढ़ापे तक उसने कोई गुनाह भी नहीं छोड़ा था, और सारों से ज़्यादा अपनी बस्ती का गुनाहगार शख्स था। लेकिन जब मौत का वक्त करीब आया और बुढ़ापे में बहुत ज़ोफ़ हुआ, तो उसको बहुत ही डर लगा कि अब मैं क्या करूँगा। तो मौत से पहले इसने अपने बच्चों को बुलाया और अपने बेटों को कहा कि देखो, जब मैं मर जाऊँ ना, तो मेरी जो लाश है ना, उसको जला के आधी को उड़ा देना और आधी को बहा देना। बेटों ने वसीयत को पूरा किया, बहाया गया, जलाया गया, लेकिन अल्लाह के लिए तो कलमा कुन था ना। हदीस में आता है कि कलमा कुन हुआ और उसको बना के अल्लाह के सामने हाजिर कर दिया गया, और अल्लाह सुबहाना तआला ने उसे पूछा कि बता, ये जो तूने वसीयत अपने बच्चों को की थी, उसके पीछे मुतहर्रिक ट्रिगरिंग जज्बा क्या था? तो इसने क्या कहा? इसने कहा, अल्लाह, मुझे मैंने इतने गुनाह किए थे, इतनी नाफरमानियां की थी, मैं अपनी बस्ती में सबसे ज्यादा गुनाहगार और जियाकार था, बस मरने से पहले मुझे यह खौफ आ गया था कि मैं तेरे सामने खड़ा कैसे होगा। ये खौफ, ये डर कि मैं अपने रब्बुल आलमीन को फेस कैसे करूंगी, मैं मालिक यौमिद्दीन के सामने मुलाकात कैसे करूंगी, ये तकवा है। और ये तकवा जब दिल में आ जाता है तो फिर वो गुनाहों को बख्श देता है, वो गुनाहों को बख्श देता है मेरा रब, और अल्लाह राजी हो जाता है मुत्तकी से। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवाहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तकवा के रातों को बख्शिश जन्नत के वादे हैं, हबीब खुदा हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन रातों को तवील क़याम है, इतना क़याम है कि पांव मुबारक सूज जाते हैं और एड़ियों से खून बहने लगता है। ये यही है ना कि क्या तुम नहीं चाहते मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बनूँ, ये खौफ खुदा है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला आग पर अपना हाथ रखते थे और फरमाया करते थे, उमर तू देख तो सही कि तेरा आग पर कितना सब्र है। हज़रत आयशा फरमाती थी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, काश मैं एक चिड़िया होती जो भूली बिसरी हो जाती। हज़रत अबू बकर फरमाते हैं, काश मैं एक घास का तिनका होता। एक और सहाबी फरमाते हैं, काश मैं एक पत्ता होता जिसे हवाएं उड़ा ले जाती। ये तकवा था, ये खौफ खुदा था।
और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला के हाँ तो तकवा का वो हाल है ना कि जब खलीफा बने, हकूमत की जिम्मेदारी पड़ी तो रोते थे रातों को और फरमाया करते थे कि उमर, दजला के किनारे कुत्ता भी भूखा मर गया ना तो तुझसे इसका सवाल होगा। अल्लाह की पूछ किछ का सवाल जो है ये तकवा है। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला को तो ये तकवा रातों को सोने नहीं देता था, रातों को तड़प तड़प के उठते थे, अपना भेस बदल के खलीफतुल मुस्लिमीन जो हैं वो खबरगीरी के लिए निकलते थे। और कितने प्यारे प्यारे से वाकयात हैं, एक दिन रात को वो जाते हैं तो किसी घर में बच्चों के रोने की आवाज़ है, दस्तक दे के पूछते हैं, वो खातून जो है उसने चूल्हे के ऊपर चढ़ा हुआ है कुछ, तो वो पूछते हैं कि ये क्या है, बच्चे क्यों रो रहे हैं? तो उसने कहा कि मेरे बच्चे इसलिए रो रहे हैं कि खाने को कुछ है ही नहीं है तो भूखे रो रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि वो देजकी में तो कुछ हंडिया में पड़ा हुआ है। तो कहने लगे कि वो तो मैंने पानी उबलने के लिए रखा है इनको बहलाने के लिए। और फिर इसने बड़े गुस्से से कहा, क्योंकि भेस इन्होंने बदला हुआ था, उसने पहचाना तो नहीं था, तो कहने लगे कि बुरा हो खलीफतुल मुस्लिमीन का, वो हमारी मदद क्यों नहीं करता। एकदम से घबरा गए, फौरन कहते हैं कि मेरी बहन, हो सकता है खलीफतुल मुस्लिमीन को तुम्हारी खबर ना हो हालत की। फौरन कहने लगी, बुरा हो फिर खलीफतुल मुस्लिमीन का उमर का कि वो हमारी खबर क्यों नहीं लेता। अल्लाह अकबर, लरज गए, लरज गए, हिल गए, रोते हुए बैतुल माल में आते हैं और गंदम का और खाने के सामान को अपने कंधे पे उठाते हैं। गुलाम साथ है, गुलाम कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन मुझे लाद दीजिए, मैं उठा लेता हूँ। कहते हैं दुनिया में तो तुम मेरा वजन उठा लोगे, कयामत में मेरा बोझ कौन उठाएगा। लेकर जाते हैं उस औरत के साथ मिल के, खाना पकाते हैं, उसके बच्चों को खिलाते हैं, वो सोते हैं तो खौफ कम होता है। कुछ दिनों के बाद फिर वो कर रहे हैं, गश्त कर रहे हैं, एक औरत की फिर आवाज़ आई रोने की, दस्तक देते हैं, पता चलता है वो औरत दर्द-ए-ज़ी में है, लेकिन ये कि कोई उसके शोहर के पास कोई माल भी नहीं है, कोई दाइया भी नहीं है। जाते हैं भागते हुए, ये खौफ खुदा है, अपनी बीवी को जगा के लाते हैं और ख़ुद जा के उसकी मदद करते हैं। बीवी जो है वो उसकी दाइया का काम करती है और शोहर के साथ मिल के हलवा पका के उसके बच्चे होने के बाद उसको खिलाते हैं, ये खौफ खुदा है। एक और दिन बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही है, रात को गश्त कर रहे हैं, बच्चा रो रहा है, दस्तक दे के पूछते हैं, वो खातून कहती है कि मेरा बच्चा इसलिए रो रहा है कि मैंने इसका दूध छुड़ाया है, वो भूखा है इसलिए रो रहा है। तो हज़रत उमर फरमाते हैं कि फिर तुमने दूध क्यों छुड़ाया है? वो कहती है, मेरे घर में माली तंगी थी, मेरे घर में इकोनॉमिक क्राइसिस था, और कल हज़रत उमर का भेस बदला होता था ये पहचानती नहीं थी ना, कल हज़रत उमर का कि उन्होंने अनाउंसमेंट किया खलीफतुल मुस्लिमीन के, जो माँ अपने बच्चे को दूध छुड़ाएगी ना, रज़ाद छुड़ाएगी, उस बच्चे के लिए वजीफ़ा मुकर्रर हो जाएगा रियासत की तरफ से, तो मैंने वो वजीफ़ा लेने के लिए अपने बच्चे का दूध छुड़ा दिया। वक़्त से पहले 9 महीने के बच्चे का माँ ने दूध छुड़ा दिया था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला रोते बिलकते हुए वापस जाते और सारी रात रो के गुजारते कि उमर, पता नहीं तेरे इस फैसले की वजह से कितनी माओं ने आज अपने बच्चों को दूध से महरूम कर दिया होगा। और अल्लाह के हुक्म, वल वालिदातु युर्ज़ेना औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन, और बच्चों को उस हक से महरूम कर दिया होगा तेरी इस अनप्लान्ड मशवरे की और ऑफर की वजह से। और सुबह होते सार ये ऐलान करते हैं कि आज से बच्चों का वजीफा उनके दूध के छुड़ाने पर नहीं, उनके पैदा होने से मुकर्रर कर दिया जाएगा, ताकि कोई माँ उमर की उस वजीफे की टेम्पटेशन में आके अपने बच्चे को दूध के हक से महरूम ना कर दे। ये खौफ खुदा है। और सारी रातों को नहीं, सुबह तक जो है वो गश्त करते थे। एक दफ़ा वो बिल्कुल सुबह का वक्त है और दूध दोहने का वक्त है और एक दूध वालों के घर के पास से गुजरते हैं और अंदर माँ बेटी के वो अल्फाज और कॉन्वर्सेशन सुनते हैं। घर में माली तंगी है, दूध आया हुआ है, तो माँ बेटी को कह रही है कि बेटी दूध में ज़रा थोड़ा सा पानी डाल दे, पानी बढ़ जाएगा, वज़न बढ़ जाएगा, थोड़ा माल ज़्यादा मिल जाएगा। तो बेटी ने कहा कि माँ, तुझे पता नहीं है अमीरुल मोमिनीन ने ये कहा है कि जो दूध में मिलावट या किसी चीज़ में मिलावट करेगा उसके लिए सजा है। तो माँ को तो नहीं पता था, हज़रत उमर साथ ही खड़े हैं दीवार के परले किनारे पर। माँ ने बड़ी दीदा दिलेरी से कहा, खलीफतुल मुस्लिमीन कौन सा सुन और देख रहे हैं, बेटी मुत्तकी थी ना। बेटी ने फौरन ही कहा, अम्मा खलीफतुल मुस्लिमीन तो नहीं देख रहे, उनका रब तो देख रहा है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये दूध फरोश बेटी का जुमला इतना पसंद आया कि अपने साथ अपने गुलाम को कहा कि इस घर की दहलीज को देख लो, शायद मुझे ज़रूरत हो। सुबह उठे, अपने बेटों से कहा कि तुम में से किसी को निकाह की हाजत है? इनके बेटे हज़रत आसिम बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला इनकी बीवी अभी कुछ ही देर पहले फौत हुई थी, उन्होंने कहा कि मुझे तलब है। अब ये अमीरुल मुस्लिमीन है,
ईरान और रूम तक रियासत है, एक से एक मालदार रिश्ता है, लेकिन घर में पैगाम निकाह के किस घर में जा रहे हैं, जहां तकवा है, जहां खौफ खुदा है। अरे खलीफतुल मुस्लिमीन की तरफ से उस घर में निकाह का पैगाम जा रहा है, दूध फरोशों के घर में जा रहा है, हाँ, जिनके अंदर जिनके पास माल भी इतना नहीं है कि दूध में मिलावट की जरूरत पड़ रही है, इतने फकीर और मुफलिस घर में है, लेकिन नहीं, इन्ना अक्रमकुम मिंदल्लाही अत्काकुम, अल्लाह के नजदीक सबसे इज्जत वाला वो है जो ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के बेटे की इस मुत्तकी बच्ची के साथ निकाह होता है, और फिर इस बेटे की जो बेटी है उसका आगे से बेटा हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, द गोल्डन पीरियड ऑफ बनू उमैया, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, इनकी रगों में एक मुत्तकी नानी का और हजरत उमर का खून है, तकवा के पैमाने पर बहुत बुलंद नजर आते। ये वो थे कि जब रात को अपने सरकारी काम कर रहे होते थे तो उस वक्त सरकारी चिराग जलता था, जिसमें सरकारी दिया, सरकारी तेल के दिए से चिराग जलाते थे, और जब उसके बाद अपना जाती मुतालिया करने लगते थे तो फिर वो चिराग जलाते थे जिसमें सरकारी नहीं अपने घर का चिराग था। वुजू नहीं करते थे गर्म पानी से, इतना माल नहीं था, घर बिल्कुल शाही मुसाफिर खाने मेहमान खाने के पास था, लेकिन वुजू नहीं करते थे गर्म पानी से क्योंकि इतना माल नहीं था। एक दिन खादिम जो है वो गर्म पानी लेकर आया तो फौरन ही पूछने लगे कि आज पानी गर्म कैसे हो गया। उसने कहा कि शाही मेहमान खाने के ऊपर लकड़ियाँ जल ही रही थी तो वहाँ पर मैंने पानी आपकी सहूलत के लिए गर्म कर दिया। सुबह उठे और उस लकड़ियों की अदायगी, कीमत की अदायगी कर दी। ये अमानत खौफ खुदा की वजह से थी, ये तकवा था, आखरत के फिक्र का, खयानत का डर था। बच्चे के हाथ में सेब देखा, पता चला ये माल गनीमत में से, या वो बैतुल माल में से उठा के सेब वापस कर दिया। अपने सहन में बैठे हुए और लौंडी को देखते हैं कि वो जल्दी जल्दी जा रही है और उसके हाथ में वो मेहमान खाने की तरफ से आ रही है और उसके हाथ में एक प्याली है। उसको फौरन ही निदा दे के रोकते हैं, कहाँ जा रही है, कहाँ से आ रही है, क्या लेके जा रही है। उसने कहा मेरे हाथ में दूध की प्याली है और जो बीबी है यानी जो मालिकन है घर की, इनकी बीवी जो है उनको हमल है और हमल के गिरने का इम्कान है और वो दाइया तबीबा आई है और उसने के दवाई को दूध के साथ देना रोक देते हैं। कहते हैं कि वो हमल जो हराम दूध के साथ रुकना है उसका जाया हो जाना मेरे लिए ज्यादा बेहतर है। ये तकवा है, ये खौफ खुदा है। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवा, अल्लाह हमें बेखौफ जिंदगी से बचा, अल्लाह हमें बेखौफ जिंदगी से बचा, अल्लाह हमें फ़िक्र आखरत से आशना कर दे, अल्लाह हमें गम आखरत अता फरमा दे, अल्लाह हमें आसान हिसाब की फ़िक्र अता फरमा दे। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तक्वाहा, ये तो मुत्तकियों का अंजाम है, और सरकशों के लिए यानी जो खुदा खौफी नहीं करते उनके लिए बदतरीन ठिकाना है जहन्नम, जिसमें वो झुलसे जाएंगे, बहुत ही बुरी कयामगा है, ये है उनके लिए। बस वो मज़ा चखेंगे खोलते हुए पानी पीप और लहू और इसी किस्म की दूसरी तलखियों का। वो जहन्नम की तरफ अपने पैरों को आते हुए देख कर आपस में कहेंगे ये एक लश्कर है, तुम्हारे पास गुस्सा चला आ रहा है, कोई खुशामदीद इनके लिए नहीं, ये आग में झुलसने वाले हैं। वो उनको जवाब देंगे नहीं बल्कि तुम ही झुलसे जा रहे हो, कोई खैर मकदम तुम्हारे लिए नहीं, तुम ही वो अंजाम हमारे आगे लाए हो, कैसी बुरी है ये जाए करार। फिर वो कहेंगे ए हमारे रब, जिसने हमें इस अंजाम को पहुंचाने का बंदोबस्त किया उसे दोजख का दोहरा अजाब दे। वो आपस में कहेंगे क्या बात है, हम उन लोगों को नहीं देखते जिन्हें हम दुनिया में बेवकूफ़ और बुरा समझते थे, हमने यूं ही उनका मजाक बना लिया था या कहीं वो नज़रों से ओझल हैं। बेशक ये बात सच्ची है, अहले दोजख में कुछ झगड़े होने वाले हैं, इनसे कहो मैं तो बस खबरदार करने वाला हूँ, कोई हकीकी माबूद नहीं मगर अल्लाह जो यकता है, सब पर गालिब, आसमान और ज़मीन का मालिक, उन सारी चीज़ों का मालिक जो उनके दरमियान हैं, ज़बरदस्त और दरगुजर करने वाला। उनसे कहो ये एक बड़ी खबर है जिसको सुनकर तुम मुंह फेरते हो, उनसे कहो मुझे इस वक्त की कोई खबर ना थी जब मलाए आला में झगड़े हो रहे थे, मुझको तो वही के ज़रिए ये बातें सिर्फ इसलिए बताई जाती हैं कि मैं खुला खुला खबरदार करने वाला हूँ। जब तेरे रब ने फरिश्तों से कहा था मैं मिट्टी से एक बशर बनाने वाला हूँ और जब मैं उसे पूरी तरह बना दूं और उसमें रूह फूंक दूं तो तुम उसके आगे सजदे में गिर जाना, उस हुक्म के मुताबिक
फरिश्ते सब के सब सजदे में गिर गए, मगर इब्लीस अपनी बड़ाई का घुमंड कर गया और वो काफरों में हो गया। रब ने फरमाया, ए इब्लीस, तुझे किस चीज़ ने इसको सजदा करने से रोका? जब कोई तकब्बुर करेगा तो सवाल ज़रूर होगा, जो सजदे से रुकेगा सवाल ज़रूर होगा, और जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा पूछ गिछ ज़रूर होगी। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा। जिस चीज़ जिसको मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया, तू बड़ा बन रहा है या तू है ही कुछ ऊँचे दर्जों की हस्तियों में? उसने जवाब दिया, मैं इससे बेहतर हूँ, आपने मुझे आग से पैदा किया, इसको मिट्टी से। फरमाया, निकल जा, तकब्बुर करने वाला जन्नत में नहीं रह सकता। अल्लाह ने कहा, निकल जा, तू मर्दूद है, तेरे ऊपर यौमुल जजा तक मेरी लानत है। वो बोला, ए मेरे रब, ये बात है तो मुझे उस वक्त तक के लिए मोहलत दे दे जब ये लोग दोबारा उठाए जाएंगे। फरमाया, अच्छा, तुझे इस रोज़ तक मोहलत है जिसका वक्त मुझे मालूम है। उसने कहा, तेरी इज्जत की कसम, मैं इन सब को बहका कर रहूँगा बजूस तेरे उन बंदों को जिन्हें तूने खालिस कर लिया। इखलास अल्लाह का पसंदीदा जज्बा है। इखलास का मतलब क्या है? इखलास का मतलब खालिसतन अल्लाह की बंदगी करना, और अल्लाह के खालिस सिर्फ उसी के अहकामात को मानना, और खालिसतन उसकी रज़ा के लिए करना, और पूरे दिल के खलूस से करना। अल्लाह हमें मुखलिस बना दे। ये फरमाया गया कि इल्म के एक समुंदर से अमल का एक कतरा बेहतर है, और अमल के एक समुंदर से इखलास का एक कतरा बेहतर है। शैतान ने खुद बताया था कि मेरे चाल और फंदे से कौन बचेगा? इबादुल्लाहिल मुखलिसीन। अल्लाह हमें मुखलिस बना, हमें खलूस अता फरमा, और हमें अपने मुखलिस बंदों की सफ़ में शामिल फरमा। अल्लाह ने फरमाया, तो हक है और मैं ही हक कहता हूँ कि मैं जहन्नम को तुझ और उन सब के समेत भर दूंगा जो इंसानों में से तेरी पैरवी करेंगे। इनसे कह दो, इस तबलीग पर मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता और ना मैं बनावटी लोगों में हूँ। ये तो एक नसीहत है तमाम जहान वालों के लिए, और थोड़ी ही मुद्दत गुजरेगी कि तुम्हें उसका हाल खुद मालूम हो जाएगा। बनावट इस्लाम और मुसलमान के लिए पसंदीदा नहीं। शरीयत कॉल और फेल के तजाद को मेरा रब पसंद नहीं करता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आर्टिफिशियल बनावटी चीज़ों को पसंद नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाकया है ना कि जब हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हुआ और बाद में वलीमा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैनब को दूध का प्याला पेश कर किया, और उन्होंने, जैसे होता है ना कि दुल्हन कई दफ़ा थोड़ा सा शर्माती भी हैं और थोड़ी सी वो एक हिजाब भी होता है, तो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला ने फरमा दिया, नहीं मुझे भूख नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ैनब, भूख और झूठ को जमा ना करो। तो गोया बनावट, आर्टिफिशियल होना और तसन्नो, ये मुसलमान के लिए पसंदीदा नहीं है। अल्लाह हमें खलूस और इखलास अता फरमा, कॉल और फेल के तजाद से बचा, बनावट और आर्टिफिशियल लहजे और अंदाज़ अपनाने से भी बचने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम पर दीन का रंग चढ़ा दे। अल्लाह हमें मुस्लिम और मोमिन बना दे। अल्लाह जो आज हमने पढ़ा उसको समझने, उसको मानने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह सबको सरात मुस्तकीम पर चलने में इस्तकामत अता फरमा। अल्लाह सबके घरों को सुकून और मोहब्बत और अमन का गहवारा बना। जिसके जिस मेरी जिस बहन जिस साथी के घर में जो दुख जो गम जो परेशानी जो बीमारी जो मुश्किल है, अल्लाह अपनी नज़र रहमत से दूर फरमा दे। अल्लाह हमारे बीमारों को शिफाए आजला कामिला अता फरमा दे। अल्लाह रमज़ानुल मुबारक के महीने के आने से पहले पहले सबको बेहतरीन शिफा अता फरमा, बेहतरीन ईमान अता फरमा, बेहतरीन कुव्वतें ताकतें मुआविन अता फरमा। अल्लाह हम में से किसी को रमज़ान की बरकतें समेटने से महरूम ना करना। अल्लाह अपनी झोलियाँ इसकी रहमतों से माला माल करने वाला खुश नसीब बनाना। अल्लाह सुबहाना ताला महफिल में जिस जिस के दिल में जो जायज़ ख्वाहिश उसके हक़ में बेहतर है, अल्लाह वो भी कबूल फरमा। और अल्लाह अम्बिया की, सवालहीन की, शहदा की दुआएं हम सब के हक में कबूल। अल्लाहुम्मा आइनी अला गमरातिल मौत व सकरातिल मौत, रब्बि इब्नी ली इंदका बैतन फिल जन्ना, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाब यसीरा, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.